ओम शांति। ओम शांति। ये है 2090 का ट्रैफिक लाइट, 9 नंबर के रजिस्टर में मिला चुके। दिस इज द मॉर्निंग क्लास ऑफ 2010-90, 89th पेज इन द रजिस्टर नंबर 9। गीत है तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया है। द सॉन्ग इज हैविंग फाउंड यू वी हैव फाउंड द वर्ल्ड। तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया है। हैविंग फाउंड यू वी हैव फाउंड द वर्ल्ड। जहाँ कैसे पा लिया है। हाउ हैव वी फाउंड द वर्ल्ड। ऐसा कौन है जिसे पाके सारी दुनिया पाली। हु इज द वन हुम बाय फाइंडिंग हिम वी हैव फाउंड द एंटायर वर्ल्ड। क्योंकि सारी दुनिया बीज में सनाई हुई है। बिकॉज द होल वर्ल्ड इज मर्ज्ड इन द सीड। और सारी मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है बाप। And the father is the seed form of the whole human world. बाप है दो बेहद के। There are two unlimited fathers. एक आत्माओं का बाप परमात्मा शिव। One is the father of the souls, the supreme soul Shiv. ज्योतिबिंदु, supreme soul. The point of light, the supreme soul. और दूसरा है मनुष्य आत्माओं का बाप जीवात्मा। And the other is the father of the human souls, Jeevatma, that is a living being. Paramatma Shiva ko Jeevatma nahi kahenge. The supreme soul Shiv won't be called a Jeevatma. To manushya atmaon mein jo baap hai. So, the one who is the father among the human souls, manushya srishti ka beej, the one who is the seed of the human world, agar us beej roop baap ko pehchan liya, if you have recognized that seed form father, जो मनुष्य सृष्टि का बीज है तो परमात्मा के स्वरूप की विशेष प्राप्ति हो गई। The seed of the human world, then you have received the special attainment of the form of the supreme soul. क्योंकि सामान्य नॉलेज में तो आती है, बेसिक नॉलेज में बात आती है परमात्मा क्या है, ज्योतिबिंदु है। Because in the general knowledge, in the basic knowledge, the answer to the question, what is the supreme soul, is that he is a point of light. ये सामान्य नॉलेज हुई। This is the general knowledge. विशेष नॉलेज नहीं हुई। It isn't special knowledge. क्यों? Why? क्योंकि सिर्फ परमात्मा ही ज्योति बिंदु नहीं है, लेकिन मनुष्य सृष्टि की सारी ही आत्माएं ज्योति बिंदु। It is because not only the supreme soul is a point of light, but all the souls of the human world are points of light. Manushyatma hi nahi. Not only human souls. Keede, makode, pasu, pakshi, sabhi ki atma hai, jyoti bindu hai. The souls of insects and spiders, animals, birds and everyone are points of light. To paramatma jyoti bindu hai, isse uski peculiarity ka koi pata nahi chalta. So, just by saying that the supreme soul is a point of light, we don't come to know anything about his particularity. कौन सा ज्योति बिंदु परमात्मा है। Which point of light is the supreme soul? हम किस ज्योति बिंदु को याद करें। Which point of light shall we remember? तो हम समझें कि परमात्मा को हमने याद किया। So that we may believe that we have remembered the supreme soul. क्योंकि बिंदु बिंदु तो सब आत्मा एक जैसी। It is because all the point souls are alike. तो यहाँ विशेष बात इस गीत के द्वारा क्लियर होती है, क्योंकि गीत भी बाबा के बनवाए हुए हैं ड्रामा प्लान अनुसार भक्ति मार्ग में। So a special point is cleared here through this song, because Baba had those songs made according to the drama plan in the path of bhakti. तो तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया है। So having found you, we have found the world. ऐसा कौन सा बीज है जिसमें सारा जहान समाया हुआ है। Which is the seed in which the whole world is enclosed? वो है मनुष्य सृष्टि का बीज प्रजापिता। That is Prajapita, the seed of the human world. उस प्रजापिता रूपी बीज में सारी मनुष्य सृष्टि का सार समाया हुआ है। The essence of the whole human world is contained in that seed like Prajapita. जैसे कोई वृक्ष होता है, उसका बीज कितना छोटा होता है। Take the example of a tree. Its seed is so small. बनियन ट्री की मिसाल दी जाती है मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ से। The example of the banyan tree is given for the tree like human world. तो बीज बहुत छोटा और झाड़ बहुत बड़ा, लेकिन उस बीज में सारा झाड़ समाया हुआ है। So the seed is very small
एंड द ट्री इज वेरी बिग बट द होल ट्री इज कंटेन्ड इन द सीड। इसलिए उस संस्कृत की गीता में भी कह दिया है न अहम देशु ते मैं। दैट इज वे इट हैज ऑल्सो बीन सेड इन दैट संस्कृत गीता न अहम तेषु ते मई। माना मीनिंग मैं उन पत्तों में नहीं समाया हुआ हूँ, लेकिन वे पत्ते वे पूरा झाड़ टहनियाँ डालें जड़ें सब मेरे में समाई हुई। आई एम नॉट मर्ज्ड इन दोज लीव्स बट दोज लीव्स द होल ट्री इंक्लूडिंग स्टेम्स ब्रांचेस रूट्स ऑल आर मर्ज्ड इन मी। तो कौन सा ऐसा बीज है जिसमें सारी मनुष्य सृष्टि रूपी आत्माओं का भाव स्वभाव संस्कार समाया हुआ है, अच्छे ते अच्छा और बुरे ते बुरा। सो विच इज द सीड इन विच द बेस्ट एंड द वर्स्ट फीलिंग्स नेचर एंड संस्कार्स ऑफ ऑल द सोल्स इन द ह्यूमन वर्ल्ड आर मर्ज्ड। तो वो बीज है प्रजापिता। दैट सीड इज प्रजापिता। उस प्रजापिता रूपी बीज में ही परमपिता परमात्मा शिव ज्योति बिंदु प्रवेश करके प्रत्यक्ष होता है। इट इज दैट सीड प्रजापिता हिमसेल्फ इन हुम द सुप्रीम फादर सुप्रीम सोल शिव द पॉइंट ऑफ लाइट एंटर्स एंड इज रिवील्ड। वरना उस प्रजापिता की भी पहचान नहीं हो सकती। अदरवाइज दैट प्रजापिता कांट बी रिकग्नाइज्ड ईदर। क्योंकि 84 जन्मों में जन्मण के चक्र में आने वाली रामकृष्ण की सोल पहचानने में नहीं आती। इट इज बिकॉज इन द 84 बर्थ्स द सोल्स ऑफ राम एंड कृष्ण हु कम इन द साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ आर नॉट रिकग्नाइज्ड। ये तो परमात्मा सुप्रीम सोल बाप जब संगम युग में आते हैं तो हम बच्चों को अपनी आत्माओं का और अपनी पहचान देते हैं। इट इज द सुप्रीम सोल फादर हु गिव्स हिज चिल्ड्रन द रिकग्निशन ऑफ आर सोल एंड द इंट्रोडक्शन ऑफ हिमसेल्फ व्हेन ही कम्स इन द कॉन्फ्लुएंस एज। तो तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया है। सो हैविंग फाउंड यू वी हैव फाउंड द वर्ल्ड। क्या शिव ज्योति बिंदु को पाके जहान पा लिया है। इज इट ऑन फाइंडिंग शिव द पॉइंट ऑफ लाइट दैट वी हैव फाउंड द वर्ल्ड। हमारा है प्रवृत्ति मार्ग। आर्स इज डेफिनेटली द प्रवृत्ति मार्ग दैट इज हाउस होल्ड पाथ। आत्मा और शरीर दोनों की प्रवृत्ति है। इट इज द प्रवृत्ति ऑफ बोथ द सोल एंड द बॉडी। प्रवृत्ति मीनिंग कंपेनियनशिप। परमात्मा शिव आत्मा है। द सुप्रीम सोल शिव इज अ सोल। और प्रजापिता मनुष्य शरीर धारी वो रथ है परमात्मा का। एंड प्रजापिता द वन हु हैज अ ह्यूमन बॉडी इज द चैरियट ऑफ द सुप्रीम सोल। दोनों को मिल करके परमात्मा का स्वरूप बनता है जो पहचाना जाता है। कम्बाइनिंग बोथ द फॉर्म ऑफ द सुप्रीम सोल दैट इज रिकग्नाइज्ड इज क्रिएटेड। वरना तो पहचान में परमात्मा आ नहीं सकता। अदरवाइज द सुप्रीम सोल कांट बी रिकग्नाइज्ड। तो उस परमात्मा बाप को पहचान करके हमने जैसे सारा जहान पा लिया। सो हैविंग रिकग्नाइज्ड द सुप्रीम सोल फादर इट इज लाइक वी हैव फाउंड द होल वर्ल्ड। जैसे बीज मुट्ठी में है तो सारा वृक्ष मुट्ठी में आ जाता है। इट इज लाइक इफ द सीड इज इन योर हैंड द होल ट्री कम्स टू योर हैंड। इसमें बोलने का नहीं रहता। देयर इज नथिंग टू से अबाउट दिस। ये समझने की बात है। दिस इज समथिंग टू अंडरस्टैंड। तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया है। हैविंग फाउंड यू वी हैव फाउंड द वर्ल्ड। मीठे मीठे रूहानी बच्चे समझ रहे हैं कि हम फिर से देवता बन रहे हैं। The sweet spiritual children understand that they are becoming deities once again. संपूर्ण निर्विकारी बन रहे हैं। They are becoming completely voiceless. बाप आकर कहते हैं बच्चे काम को जीतो। The father comes and says, children gain victory over lust. अर्थात पवित्र बनो। Meaning become pure. क्यों कहते हैं? Why does he say this? काम जीते जगत जीत। काम जीते जगत जीत। Meaning gaining victory over lust is gaining victory over the world. Indriya jite jagat jeet. Indriya jite jagat jeet. Meaning, gaining victory over the indriya is gaining victory over the world. Indriya, parts of the body used to perform actions and the sense organs. Indriyon ko jisne jeet liya, usne sari rajai jeet li. The one who has conquered the indriya has acquired the whole kingship.
बच्चों ने गीत सुना. द चिल्ड्रन हर्ड द सॉन्ग. अब फिर से बच्चों की स्मृति आई है. हम बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लेते हैं. नाउ वंस अगेन द चिल्ड्रन हैव रीगेन्ड अवेयरनेस. वी टेक द अनलिमिटेड इनहेरिटेंस फ्रॉम द अनलिमिटेड फादर. कोई हद की राजा ही नहीं लेते. वी डोंट टेक एनी लिमिटेड किंगशिप. कोई डिस्ट्रिक्ट की राजाई या कोई गांव की राजाई या कोई एक देश की राजाई नहीं. वी डोंट टेक द किंगशिप ऑफ एनी डिस्ट्रिक्ट विलेज और अ कंट्री. सारे विश्व की बादशाही हम बाप से लेते हैं. वी टेक द किंगशिप ऑफ द होल वर्ल्ड फ्रॉम द फादर. ये हुआ बेहद का वर्षा जो कोई हमसे छीन नहीं सकता. दिस इज द अनलिमिटेड इनहेरिटेंस विच नो वन कैन स्नैच अवे फ्रॉम अस. वो राजाइयां तो दूसरा राजा आक्रमण कर देता है, छीन लेते हैं. अनदर किंग अटैक्स एंड स्नैचेस दैट लिमिटेड किंगशिप फ्रॉम अस. ये राजाई तो हमको ऐसी मिलती है जो 2500 वर्ष हमसे कोई छीन नहीं सकता. दिस किंगशिप दैट वी रिसीव इज सच दैट नोबडी कैन स्नैच इट अवे फ्रॉम अस फॉर 2500 ईयर्स. वहाँ दूसरा कोई छीनने वाला होता ही नहीं. देर इज नो वन एल्स देर हु वुड स्नैच द किंगशिप फ्रॉम अस. कहाँ? वेयर? जिस नई दुनिया में बाप हमको ले जा रहे हैं वहाँ दूसरा कोई छीनने वाला दुश्मन होता ही नहीं. द न्यू वर्ल्ड वेयर द फादर इज टेकिंग अस देर विल बी नो एनिमी हु वुड स्नैच आवर किंगशिप देर. उसको कहा जाता है अद्वैत राज्य, अर्थात वहाँ कोई दूसरे विचार वाला, दूसरी मत वाला, दूसरे धर्म वाला, दूसरी भाषा वाला कोई द्वैतवादी होगा ही नहीं. दैट इज कॉल्ड द नॉन ड्यूअल किंगडम, मीनिंग देर विल बी नो वन विद डिफरेंट थिंकिंग, डिफरेंट ओपिनियन, डिफरेंट रिलीजियन, डिफरेंट लैंग्वेज. देर विल बी नो वन विद ड्यूअलिटी एट ऑल. ये तो जब द्वापर आता है तब द्वैत शुरू होता है, तब दो दो मतें शुरू होती है, तब लड़ाई होती है. Dualism starts when the copperage arrives. It is then that the two opinions come into being and a fight takes place. तब एक दूसरे की राजाइयां छीनी जाती हैं. It is then that the people snatch their kingship from each other. तो बाद में रावण राज्य दूसरे का होता है. Then later on the kingdom of Ravan belongs to someone else. राम राज्य है अपना और रावण राज्य है पराया, दूसरे का. The kingdom of Ram is ours and the kingdom of Ravan is paraya, that is that which belongs to others, someone else's. अभी तुम समझ रहे हो? Now you understand. क्या समझ रहे हो? What do you understand? कि हम पराये राज्य में बैठे हैं या अपने राज्य में बैठे हैं? Are you sitting in the kingdom of someone else or your own kingdom? पराये रावण राज्य में बैठे. You are sitting in someone else's kingdom, Ravan's kingdom. अभी रावण का राज्य है. Now it is the kingdom of Ravan. रावण का कंट्रोल है. It is Ravan's control. अभी हम समझ रहे हैं इस बात को कि ये रावण का राज्य है. Now we understand that this is the kingdom of Ravan. पराया राज्य है. It is someone else's kingdom. राम राज्य नहीं है. It isn't the kingdom of Ram. अर्थात राम की आत्मा के हाथ में राज्य अभी नहीं आया है. इट मीन्स दैट द किंगडम हैजंट कम इनटू द हैंड्स ऑफ द सोल ऑफ राम येट. राज्य किसका चल रहा है? हुज रूल इज इट एट प्रेजेंट? रावण का राज्य चल रहा है. इट इज रावण्स रूल. कोई कहे क्यों? समवन मे से व्हाई? जब निराकार राम साकार राम के तन में प्रवेश कर गया तो राम का राज्य होना चाहिए. When the incorporeal Ram has entered the body of the corporeal Ram, it should be the kingdom of Ram. कम से कम हम बच्चों के ऊपर तो राम का राज्य होना चाहिए. At least for us children, it should be the rule of Ram. दुनिया की बात छोड़ दी जाए. Leave aside the topic of the world. क्योंकि दुनिया भी तो तीन बन गई हम बच्चों के हिसाब से. Because there are three worlds for us children. एक दुनिया तो 500 करोड़ की है ही है. One world is the world of the 5 billion human souls that already exists. चलो वहाँ तो रावण राज्य है. All right, there is the rule of Ravan there. दूसरी दुनिया आधार मूर्त आत्माओं की, जड़ों पर बैठी हुई ब्राह्मण आत्माएं. The second world is of the base-like souls, the Brahmin souls sitting on the roots. जिन ब्राह्मणों की रचना ब्रह्मा के द्वारा हुई.
द ब्राह्मिन्स हु वर क्रिएटेड थ्रू ब्रह्मा। चलो उसमें भी मान लिया जाए कि उसमें भी अनेक धर्म की आधार मूर्त आत्मा इकट्ठी हुई पड़ी है, तो एडवांस पार्टी में बीज रूप आत्मा। ऑल राइट, इवन इन दैट वर्ल्ड इफ वी कंसिडर दैट द बेस लाइक सोल्स ऑफ वेरियस रिलीजियंस हैव गैदर्ड, देन देर आर द सीड फॉर्म सोल्स इन द एडवांस पार्टी। तो बीज रूप आत्मा तो कम से कम राम राज्य में है कि वो भी नहीं है। सो एट लीस्ट द सीड फॉर्म सोल्स आर इन द किंगडम ऑफ राम, और आंट दे इन राम्स किंगडम ईदर? कहेंगे वो भी नहीं। इट विल बी सेड दैट दे आंट इन द किंगडम ऑफ राम ईदर। क्यों? वाई? क्योंकि बीज रूप आत्माओं में हर प्रकार के बीज भरे पड़े हैं। इट इज बिकॉज ऑल सॉर्ट्स ऑफ सीड्स आर प्रेजेंट अमंग द सीड फॉर्म सोल्स। सारी दुनिया के बीज, अच्छे से अच्छे बीज और बुरे से बुरे बीज, हर धर्म के बीज इन एडवांस पार्टी की बीज रूप आत्माओं में मौजूद है। द सीड्स ऑफ द होल वर्ल्ड, द बेस्ट एज वेल एज द वर्स्ट सीड्स, द सीड्स ऑफ ऑल द रिलीजियंस आर प्रेजेंट अमंग द सीड फॉर्म सोल्स ऑफ द एडवांस पार्टी। और जब तक बीज का सुधार नहीं होता तब तक वृक्ष का सुधार नहीं हो सकता। एंड अंटिल द सीड इज ट्रांसफॉर्म्ड द ट्री कांट बी ट्रांसफॉर्म्ड। तो बीजों में भी जो बीज रूप आत्माओं की माला है जिसे रुद्र माला कहा जाता है। सो अमंग द सीड्स टू द रोजरी ऑफ द सीड फॉर्म सोल्स विच इज कॉल्ड द रुद्र माला, वो रुद्र माला सब धर्मों के बीजों की है। दैट रुद्र माला कंसिस्ट ऑफ द सीड्स ऑफ ऑल द रिलीजियंस। और सब धर्मों के बीज जो जिस धर्म का लबादा पहने हुए, अर्थात जिस बीज में जिस धर्म का छिलका चढ़ा हुआ है, वो अपने देह अभिमान का छिलका शो जरूर करेगा। एंड द सीड्स ऑफ ऑल द रिलीजियंस हु एवर इज वेयरिंग द ओवरकोट ऑफ विच एवर रिलीजियन, मीनिंग द हस्क ऑफ विच एवर रिलीजियन हैज कवर्ड अ सीड, इट विल सर्टनली शो इट्स हस्क ऑफ बॉडी कॉन्शियसनेस। और शो करेगा तो उसके पार्ट के प्रत्यक्षता जरूर होगी। एंड इफ इट शोज द हस्क इट्स पार्ट विल श्योरली बी रिवील्ड। शो न करे ऐसा नहीं हो सकता। इट इजंट पॉसिबल दैट इट वुडंट शो द हस्क। क्यों? व्हाई? क्योंकि बाप है सबसे बड़ा दर्पण। इट इज बिकॉज द फादर इज द बिगेस्ट मिरर। और बाप के जो रहने का स्थान है संगम युग में, जिसे मधुबन कहते हैं। एंड द प्लेस वेयर द फादर लिव्स इन द कॉन्फ्लुएंस एज विच इज कॉल्ड मधुबन। चाहे वो ब्राड मधुबन हो बाद में, और चाहे वो मिनी मधुबन हो जो बच्चे तैयार करते हैं। वेदर इट इज द ब्रॉड मधुबन दैट इज फॉर्म्ड लेटर ऑन, और वेदर इट इज द मिनी मधुबन दैट द चिल्ड्रन क्रिएट। दोनों ही मधुबन में बाप का आरसी रखा हुआ है। द मिरर ऑफ द फादर इज केप्ट इन बोथ मधुबन्स। जिस मधुबन को बाबा ने बताया है कि मधुबन एक शीशे का महल बन जाएगा। फॉर मधुबन बाबा हैज सेड दैट मधुबन विल बिकम अ पैलेस ऑफ मिरर्स, जिसमें कोई भी आत्मा अपने को छुपाए नहीं सकेगी। वेयर नो सोल विल बी एबल टू हाइड। तो जो जिस धर्म का लबादा पहने हुए है, वो लबादा उसका प्रत्यक्ष जरूर होगा, वो छिलका जरूर क्लियर हो जाएगा। सो हूएवर इज वेयरिंग द ओवरकोट ऑफ विच एवर रिलीजन, दैट ओवरकोट विल डेफिनेटली बी रिवील्ड, दैट हस्क विल डेफिनेटली बिकम क्लियर। वो छिलका जब तक उतरता नहीं है ज्ञान योग की पावर से, तब तक वो बीज रूप आत्माएं भी देवी देवता सनातन धर्म की पक्की नहीं कही जा सकती। अंटिल दैट हस्क इज रिमूव्ड थ्रू द पावर ऑफ नॉलेज एंड योग, दो सीड फॉर्म सोल्स कैनॉट बी सेड टू बी फर्म इन द एंशिएंट डिटी रिलीजियन। क्योंकि दूसरे धर्म का देह अभिमान रूपी खोल चढ़ा हुआ है। बिकॉज दे आर कवर्ड विद द कवरिंग ऑफ बॉडी कॉन्शियसनेस ऑफ अदर रिलीजियंस। और जब दूसरे धर्म का देह अभिमान रूपी खोल चढ़ा हुआ है, तो ऐसी आत्माएं अपना देह अभिमान जरूर दिखाएंगी। एंड व्हेन दे आर कवर्ड विद द कवरिंग ऑफ बॉडी कॉन्शियसनेस ऑफ अदर रिलीजियंस, देन सच सोल्स विल डेफिनेटली शो देयर बॉडी कॉन्शियसनेस। उन्हें बार बार बाप की स्मृति भूल जाएगी। दे विल फॉरगेट द रिमेम्बरेंस ऑफ द फादर अगेन एंड अगेन। क्योंकि जहाँ आत्मा अभिमान है वहाँ बाप है। इट इज बिकॉज Where there is soul consciousness, there is the father. जहाँ देह अभिमान है वहाँ बाप हो नहीं सकता। Where there is body consciousness, there can't be the father. इसलिए बाबा रोज मुरली में कहते हैं, रूहानी बाप कैसे बच्चों को समझा रहे हैं।
दैट इज वाई बाबा सेज इन द मुरली डेली द स्पिरिचुअल फादर इज एक्सप्लेनिंग टू व्हाट काइंड ऑफ चिल्ड्रन रूहानी बच्चों को समझाए रहे ही इज एक्सप्लेनिंग टू द स्पिरिचुअल चिल्ड्रन अर्थात जिस्मानी स्टेज में रहने वाले बच्चों को नहीं समझाते दैट मीन्स ही डजंट एक्सप्लेन टू द चिल्ड्रन हु स्टे इन अ बॉडी कॉन्शियस स्टेज देह अभिमान में रहने वाले बच्चों से बात भी नहीं करते ही डजंट इवन टॉक टू द चिल्ड्रन हु स्टे बॉडी कॉन्शियस रूहानी बाप रूहानी बच्चों से बात करते द स्पिरिचुअल फादर टॉक्स टू द स्पिरिचुअल चिल्ड्रन क्योंकि देह अभिमान में रहने वाले बच्चे तो बाप को मानेंगे ही नहीं बिकॉज द चिल्ड्रन हु स्टे बॉडी कॉन्शियस वोंट एक्सेप्ट द फादर एट ऑल अपने ही चलाएंगे दे विल डू जस्ट एज दे प्लीज अपनी मत देंगे दे विल गिव देयर ओन डायरेक्शंस तो बाप का कहना है कि बच्चे अब द्वैत राज्य समाप्त होने वाला है द्वैत राज्य समाप्त होने वाला है अब द्वैत राज्य आने वाला है सो व्हाट द फादर वांट्स टू से इज चिल्ड्रन द किंगडम ऑफ द्वैत दैट इज ड्यूअलिटी इज गोइंग टू एंड एंड द अद्वैत दैट इज नॉन ड्यूअल किंगडम इज अबाउट टू कम हम फिर से भारत को श्रीमत पर वॉइसलेस बनाए रहे वी आर मेकिंग भारत वॉइसलेस अगेन थ्रू श्रीमत निर्विकारी बनाए रहे वी आर मेकिंग इट निर्विकारी दैट इज वॉइसलेस निर्विकारी है राम राज्य में और विकारी है रावण राज्य में पीपल आर वॉइसलेस इन राम्स किंगडम एंड दे आर विशियस इन रावण्स किंगडम ऊंचे ऊंचे भगवान तो सब कहेंगे एवरी वन विल से द हाइएस्ट ऑन हाई इज गॉड रावण राज्य वाले भी कहेंगे ऊंचे ऊंचे भगवान द वंस बिलोंगिंग टू रावण्स किंगडम विल ऑल्सो से द हाइएस्ट ऑन हाई इज गॉड और राम राज्य वाले भी कहेंगे ऊंचे ऊंचे भगवान एंड द वंस बिलोंगिंग टू राम्स किंगडम विल ऑल्सो से द हाइएस्ट ऑन हाई इज गॉड भगवान को तो सब ऊंच मानते हैं क्यों एवरीवन कंसीडर्स गॉड टू बी हाई व्हाई राम राज्य वाले देवता हैं तो ऊंच मारने तो ठीक इफ द वंस बिलोंगिंग टू राम्स किंगडम द डीटीज कंसीडर गॉड टू बी हाई इट इज लॉजिकल रावण राज्य वाले रावण को ऊंच माने द वंस बिलोंगिंग टू रावण्स किंगडम शुड कंसीडर रावण टू बी हाई भगवान को ऊंच क्यों मानते हैं Why do they consider God to be high? है क्योंकि रावण राज्य वालों को भी पता चल जाएगा कि रावण का भी रूप धारण करने वाला वो राम की ही आत्मा है It is because the ones belonging to Ravan's kingdom will also come to know that the one who takes on the form of Ravan also is the soul of Ram himself. जो सब रावण संप्रदाय को सुधार देती Who reforms all those who belong टू रावण्स कम्युनिटी इसलिए मुरली में बोल दिया राम सो रावण बनता है और कृष्ण सो कलयुग के अंत में कंस बनता है दिस इज वे इट हैज बीन सेड इन द मुरली राम बिकम्स रावण एंड कृष्ण बिकम्स कंस एट द एंड ऑफ द आयन एज कंस मीनिंग अ विलेनस कैरेक्टर ऑफ द एपिक महाभारत एंड मेटरनल अंकल ऑफ कृष्णा इसलिए उस बीज में सब कुछ भरा पड़ा है अच्छे से अच्छा भी है तो बुरे से बुरा भी है दैट इज वाई एवरीथिंग द बेस्ट एज वेल एज द वर्स्ट इज कंटेन्ड इन दैट सीड राम राज्य मेरा है तो रावण राज्य मेरा नहीं है क्या इफ द किंगडम ऑफ राम इज माइन इजंट द किंगडम ऑफ रावण माइन इसलिए बाप मुरली में बार बार कहते हैं दैट इज वाई द फादर सेज इन द मुरली अगेन एंड अगेन बच्चे तुम्हारा बाप आया हुआ चिल्ड्रन योर फादर हैज कम मतलब क्या हुआ वॉट डज दैट मीन किस बात में बाप ही इज द फादर इन वॉट एस्पेक्ट ऑलराउंड बाप आया हुआ द ऑलराउंड फादर हैज कम तुम्हारी अच्छी करनी में भी बाप और तुम्हारी बुरी करनी का भी बाप आया हुआ ही इज योर फादर वेन यू परफॉर्म गुड डीड्स एंड इवन वेन यू परफॉर्म बैड डीड्स ही इज योर फादर तुमको सुधरना पड़ेगा यू विल हैव टू रिफॉर्म अच्छे तरीके से नहीं सुधरोगे इफ यू डोंट रिफॉर्म थ्रू अ पॉजिटिव मेथड ब्रह्मा रूपी बड़ी माँ ब्रह्म माँ बड़ी माँ के प्यार से नहीं सुधरोगे द सीनियर मदर इन द फॉर्म ऑफ ब्रह्मा ब्रह्म माँ इफ यू डोंट रिफॉर्म थ्रू द लव ऑफ द सीनियर मदर देवताई पने से नहीं सुधरोगे तो असुरों का भी बाप आया हुआ
इफ यू डोंट रिफॉर्म योर सेल्फ थ्रू डिविनिटी देन द फादर ऑफ इवन द डीमंस हैज कम। असुरों को आसुरियत से सुधार लेगा। ही विल रिफॉर्म द डीमंस थ्रू डेविलिशनेस। इसलिए गीत क्या चला है? दिस इज वाई विच सॉन्ग हैज बीन प्लेड। तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया है। Having found you, we have found the world. देवताओं का भी बाप है तो असुरों का भी बाप आया हुआ है। He is the father of the deities as well as the father of the demons. He has come. ऊंचे ऊंचे भगवान तो सब कहेंगे। Everyone will say the highest on high God. असुर भी कहेंगे तो देवता भी कहेंगे। The demons as well as the deities will say that. उनको ही बाप कहा जाता है। He alone is called the father. जिनको असुर भी माने और देवता भी माने। Whom the demons as well as the deities accept. भारतीय परंपरा में ऐसा एक ही देवता है जो असुरों में भी माना जाता है भगवान के रूप में। In the Indian tradition, there is only one deity who is accepted among the demons in the form of God. असुर भी उसकी उपासना करते हैं और देवताएं भी उसकी उपासना करते हैं। वो कौन सा देवता है? द डीमंस वर्शिप हिम एज वेल एज द डीटीज वर्शिप हिम। हु इज दैट डीटी? शंकर। शंकर। असुरों ने भी उसकी पूजा की, देवताओं ने भी उसकी पूजा की। द डीमंस एज वेल एज द डीटीज वर्शिप्ड हिम। असुरों को भी वो उसी दृष्टि से देखता है, समान दृष्टि से, और देवताओं को भी समान दृष्टि से देखते हैं। He looks at even the demons with the same vision, a vision of equality, and he looks at the deities too with a vision of equality. Asura agar himmat kare to himmate baap ba himmate bacche to madade baap. If the demons show courage, then himmate bacche to madade baap. Meaning, if the children display courage, the father helps them. Aur devatai bacche agar himmat kare to himmate bacche मदर दे बाप। एंड इफ द डीटी चिल्ड्रन शो करेज देन हिम्मते बच्चे मदर दे बाप। बाप दोनों प्रकार के बच्चों की मदद करने के लिए तैयार। द फादर इज रेडी टू हेल्प बोथ टाइप्स ऑफ चिल्ड्रन। सिर्फ हिम्मत के कदम बच्चों को बढ़ाने। द चिल्ड्रन जस्ट हैव टू पुट फॉरवर्ड द स्टेप्स ऑफ करेज। दीदी दादियां दादाएं आधार मूर्त ब्राह्मणों की दुनिया में आज जो बैठे हुए हैं वो भी किस आधार पर आगे बढ़ रहे हैं? द दीदीज दादीज एंड दादाज हु आर सिटिंग इन द ब्राह्मण वर्ल्ड ऑफ द रूट फॉर्म सोल्स टूडे ऑन व्हाट बेसिस आर दे मूविंग अहेड? हिम्मते बच्चे तो मदद बाप। हिम्मते बच्चे तो मदद बाप। भले माया का भी रूप कोई ब्राह्मण है, साक्षात माया रूपिणी बनने बैठे हैं, लेकिन हिम्मत के आधार पर आगे बढ़ रहे। ऑल्दो देयर इज सम ब्राह्मण Who is the form of Maya? She is sitting as the form of Maya incarnate. Still, on the basis of courage, they are moving ahead. तो जो जो हिम्मत करते हैं बाप उनको मदद देने के लिए तैयार। So whoever shows courage, the father is ready to give them help. इब्राहिम, बुद्ध, क्राइस्ट, गुरु नानक, इन्होंने इतनी ताकत कहाँ से पाई जो दुनिया की इतनी बड़ी जनरेशन के ऊपर कंट्रोल कर बैठे? From where did Abraham, Buddha, Christ and Guru Nanak get so much power to control such a big generation, that is population of the world? Himmat ki, to baap se madad mili. They showed courage, then they received help from the father. To, unchite unch bhagwan to sab kahenge. So, everyone will say, the highest on high God. Sab mana? Everyone means who? देवताएं भी कहेंगे तो असुर भी कहेंगे। द डीटीज एज वेल एज द डीमंस विल से इट। उनको ही बाप कहा जाता है जिनको सब मानते हैं। द वन हुम एवरीवन एक्सेप्ट्स इज हिमसेल्फ कॉल्ड द फादर। तो ये भी समझाना है क्या? सो दिस शुड ऑल्सो बी एक्सप्लेन्ड व्हाट? ये बाप उसको ही कहा जाता है जो असुरों का भी बाप हो तो देवताओं का भी बाप हो। Only the one who is the father of the demons as well as the deities is called the father. लाख फुल बच्चों का भी बाप प्यार का सागर और फिर लाख फुल बच्चों का भी बाप धर्मराज।
He is the father of the loving children, the ocean of love, and also the father of the lawful children, Dharmraj, the chief justice. Strict or komal, dono ka part play karne wala ek hi baap. It is only the one father who plays both parts, strict and soft. Likhna bhi hai, Bharat sampurna nirvikari swarg tha. You should also write, Bharat, that is India, was a completely viceless heaven. Wo ab vikari narak ban gaya. It has become a vicious hell, that is narak now. Narak mana? Narak means what? Narak hi nahi kehte, rau rau narak. It isn't called just narak, but it is called rorav narak, that is horrible hell. Rorav narak mana? Jahan keede makode rauriyate rehte hain. Rorav narak means the place where worms and insects keep wriggling. Rauriyat machana mana? What does wriggling mean? Ek dusre ko kaatte rehte hain. They keep biting each other. एक कीड़े ने दूसरे को काटा, दूसरे ने तीसरे को काटा, तीसरे ने चौथे को काटा. One worm bit a second worm, the second one bit a third one, and the third one bit a fourth worm. तो ये विकारी नरक बन गया है. So, this is a vicious hell that is created. फिर हम श्रीमत पर भारत को स्वर्ग बनाए रहे हैं. Then, on the basis of श्रीमत, we are making भारत into heaven. किस आधार पर बनाए रहे हैं? On what basis are we making it heaven? Srimat par. On the basis of Srimat. Manushya mat par nahi. Not on the basis of human opinions. Didi dadi dadaon ki mat par nahi. Not on the opinion of the didis, dadis and dadas. Apni mat par nahi. Koi devata ki mat par nahi. Ki Shankar ki mat par ya Brahma ki mat par ya Krishna ki mat par. Not on the basis of our own opinion, not on the basis of some deity's opinion, that you may think it to be on Shankar's direction, or Brahma's direction, or on Krishna's direction. Nahin. No. Srimat, arthat jisse shreshth koi mat de nahi sakta. Srimat, meaning no one else can give a more elevated direction than this. Us baap ki mat par hum Bharat ko swarg banai rahe. On the direction of that father, we are making Bharat into heaven. बाप जो बताते हैं, उसको नोट करके, फिर उस पर विचार सागर मंथन करके लिखने में मदद करनी चाहिए. Whatever the father says, you should note it down and then after churning on it, you should help in writing it. ऐसा क्या क्या लिखें, जो मनुष्य समझे भारत बरोबर स्वर्ग था. What should we write so the human beings understand that Bharat was truly heaven? Ravan ka raj nahi tha. It wasn't Ravan's kingdom. Kab? When? Jab swarg tha. When there was heaven. Bachchon ki buddhi mein hai abhi hum Bharatvasiyon ko baap viceless banaye rahe. The children have in their intellect. The father is making us Bharatvasis, that is the residents of India, viceless now. पहले अपने को देखना है हम निर्विकारी बने हैं. फर्स्ट वी हैव टू चेक आर सेल्व्स. हैव वी बिकम वॉइसलेस. भारत को तो बनाए रहे हैं, दुनिया को तो बाप निर्विकारी बनाए रहे हैं. भारत इज सर्टेनली बीइंग मेड वॉइसलेस. द फादर इज सर्टेनली मेकिंग द वर्ल्ड वॉइसलेस. ये तो दूसरों को सुनाना है, लेकिन सुनाने से पहले क्या करना है? दिस वी हैव टू टेल द अदर्स. बट बिफोर वी टेल द अदर्स, What should we do? पहले अपने को देखना, हम निर्विकारी बने हैं. First, we have to look at ourselves. Have we become voiceless? क्योंकि खुद बने होंगे या बनने के सच्चे पुरुषार्थी होंगे तो दूसरों के ऊपर भी कहने का असर पड़ेगा. नहीं तो कोई असर पड़ने वाला नहीं है. It is because if we ourselves have become voiceless or if we are the true purusharthi to become voiceless, our speech will have an effect on others too. Otherwise, there will be no effect. Purusharthi, meaning those who make spiritual effort. Ishwar ko main thagta to nahi hu. You must check yourself. Do I cheat God? Aise bhi hote hain. Muh bakka bahut hote hain. There are also such people who speak a lot. Hai na? Garajte bahut hain aur barste kam hain.
मीनिंग दे थंडर अ लॉट बट रेन लिटिल। बोलेंगे बहुत, दूसरों को बहुत ज्ञान सुनाएंगे। दे विल स्पीक अ लॉट, दे विल नरेट अ लॉट ऑफ नॉलेज टू अदर्स। परमात्मा स्वर्ग बनाने आया है, नरक का विनाश करने आया हुआ है, अब ये नरक की दुनिया खलास होने वाली है। द सुप्रीम सोल हैज कम टू क्रिएट हेवन, ही हैज कम टू डिस्ट्रॉय हेल, नाउ दिस वर्ल्ड ऑफ हेल इज अबाउट टू फिनिश। लेकिन खुद नरक बनाने से बाज नहीं है। बट दे कांट स्टॉप देमसेल्व्स फ्रॉम क्रिएटिंग हेल। नरक माने वैश्यालय। हेल मीन्स वैश्यालय, दैट इज ब्रोथेल, जहाँ वैश्याएं बनाई जाती हैं। वेयर वुमेन आर मेड इनटू प्रोस्टिट्यूट्स, जहाँ लंपट बनते हों। वेयर मैन बिकम लाइसेंशियस, दैट इज लंपट, स्त्रियों के पिछाड़ी फिरने वाले, उनको कहा जाता है लंपट। दोज हू रन आफ्टर वुमेन आर कॉल्ड लंपट। तो वैश्या और लंपटों की दुनिया ही नरक कही जाती है। सो द वर्ल्ड ऑफ प्रोस्टिट्यूट्स एंड लाइसेंशियस मैन इटसेल्फ इज कॉल्ड हेल, कीड़े मकोड़ों की दुनिया। द वर्ल्ड ऑफ वर्म्स एंड इंसेक्ट्स। तो अपन को देखना है, मैं ईश्वर को ठगता तो नहीं हूँ। सो यू हैव टू चेक योर सेल्फ, डू आई चीन गॉड। ऐसे तो नहीं कि ईश्वर हमको देखता, थोड़े ही है कि हम क्या करते हैं। डू आई थिंक गॉड डजंट सी मी व्हाट आई डू। तुम्हारे मुख से ये अक्षर निकल नहीं सकते। दीज वर्ड्स कांट कम आउट ऑफ योर माउथ। तुम जानते हो पवित्र बनाने वाला पतित पावन एक ही बाप है। You know the one who purifies is only the purifier of the sinful, the father. एक के सिवाय और कोई पतितों को पावन बनाने वाला नहीं है। There is no one else except the one who can make the impure pure. ये उसी का धंधा है। This is definitely his business. और किसी का ये धंधा हो नहीं सकता। It can't be anyone else's business. क्यों? Why? मनुष्य गुरुओं का ये धंधा क्यों नहीं हो सकता? Why can't this be the business of the human gurus? खुद बने होंगे, अच्छा जितने बने होंगे उतना बना देंगे। Someone must have said something. They themselves must have become pure. अच्छा, they will make you pure to the extent they themselves would have become that. आप समान तो बना देंगे। They will at least make you equal to themselves. है? चलो परमात्मा एवर प्योर है। All right. द सुप्रीम सोल इज एवर प्योर। वो एवर प्योर है, एवर पावन है, लेकिन गुरु लोग नंबर वार पावन तो हैं। ही इज एवर प्योर बट द गुरुज आर प्योर एट लीस्ट नंबर वार, दैट इज एट डिफरेंट लेवल्स, आंट दे। तो नंबर वार की लिस्ट तक तो पहुँचा देंगे। सो दे विल एट लीस्ट मेक यू रीच द नंबर वार लिस्ट। वो भी नहीं पहुँचाएंगे। और वोंट दे मेक यू रीच इवन देयर। तो सिवाय परमपिता परमात्मा के कोई नरक को स्वर्ग बना ही नहीं सकता, पतितों को पावन बना ही नहीं सकता। सो एक्सेप्ट फॉर द सुप्रीम फादर सुप्रीम सोल, नो वन कैन मेक हेल इनटू हेवन, नो वन कैन मेक द इम्प्योर प्योर। क्यों नहीं बना सकता? व्हाई कांट दे? क्योंकि एवर प्योर ही प्योर दुनिया बना सकता है। इट इज बिकॉज ओनली द वन Who is ever pure can create the pure world. इब्राहिम, बुद्ध, क्राइस्ट, राम, कृष्ण, जो भी मनुष्य आत्माएं हैं इस सृष्टि की, वो सबको संग का रंग लगता है। इब्राहिम, बुद्ध, क्राइस्ट, राम, कृष्ण, ऑल द ह्यूमन सोल्स ऑफ दिस वर्ल्ड आर कलर्ड बाय द कंपनी। एक परम पिता परमात्मा शिव ज्योति बिंदु ही ऐसा है जिसको संग का रंग नहीं लगता। Only the one Supreme Father, Supreme Soul Shiv, the point of light, is such that he isn't colored by the company. तो वो जिस मुकर्रर रथ में आता है उसकी पूरी जिम्मेवारी लेता है। So he takes the full responsibility of the permanent chariot in which he comes. मैं responsible हूँ। He says, I am responsible. तुम सिर्फ direction पर चलो। You just follow the directions. तो जिस रथ की जिम्मेवारी लेता है उस रथ का तो कल्याण हुआ ही पड़ा है। द चैरियट हुज रेस्पॉन्सिबिलिटी ही टेक्स, द बेनिफिट ऑफ दैट चैरियट इज एज गुड एज डन। उसके बारे में हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है। देर इज नो नीड फॉर अस टू वरी अबाउट हिम एट ऑल। क्यों? वाई? क्योंकि एवर प्योर परमात्मा शिव ने जिसको स्वीकार किया, जिसको अपनाया, उसका तो कल्याण होना ही होना है। इट इज बिकॉज
The one, the ever pure Supreme Soul Shiv has accepted, the one he has adopted, will certainly be benefited. कोई साधारण मनुष्य आत्मा है, किसी के ऊपर हाथ रख देती है रक्षा का, तो वो भी अपने विरुद्ध का पालन करती है. If ordinary human souls place their hands on somebody for protection, they fulfill their promise. तो सुप्रीम सोल तो फिर सर्वशक्तिवान है. And the supreme soul is almighty. उसकी छत्र छाया में पलने वाली आत्मा है, उनका बाल बांका नहीं हो सकता. The souls who are sustained under the canopy of his protection won't be harmed even a little. लेकिन समर्पण होने की बात है. But it is a question of being surrendered. जितना अर्पण में उतना दर्पण पावरफुल होगा. The more devoted you are, the more powerful your mirror of knowledge will be. माने ज्ञानी तू आत्मा बनेगा. It means you will become a knowledgeable soul. और जितना ही ज्ञानी तू आत्मा बनेगा उतनी ही पावरफुल आत्मा बनेगा. And the more knowledgeable soul you become, the more powerful soul you will become. क्योंकि ज्ञान का बल भी एक बल है. Because the power of knowledge is also power. शिव की ज्योति कोई स्थूल ज्योति नहीं है. Shiva's light is not a physical light. वो भी ज्ञान की ज्योति है. That is the light of knowledge. तो एक ही बाप है पतितों को पावन बनाने वाला. So there is only one father who makes the impure pure. भारत वाइसलेस था तो स्वर्ग था, ये संपूर्ण निर्विकारी है. When Bharat was wiseless, it was heaven. These ones, that is Lakshmi Narayan, are completely wiseless. यथा राजा रानी तथा प्रजा होगी. As the king and queen are, so will be the subjects. तब तो सारे भारत को स्वर्ग कहा जाता है. Only then is the whole Bharat called heaven. अभी नरक है, ये 84 जन्मों की सीढ़ी बहुत अच्छी चीज है. Now it is hell. This ladder of the 84 births is very good. कोई अच्छा हो तो उनको सौगात भी दे सकते हैं. If you find someone good, you may also give it as a present to him. बड़े बड़े आदमियों को बड़ी सौगात मिलती है. Big people receive big presents. तो तुम भी जो आते हैं उनको समझा करके ऐसी ऐसी सौगात दे सकते हो. So, if someone comes to you, then after making them understand the knowledge, you too may give them such presents. चीज हमेशा देने के लिए तैयार रहती है. Things are always ready to be given. तुम्हारे पास भी नॉलेज तैयार रहनी चाहिए. You too should have the knowledge ready to give as well. सीढ़ी में पूरा ज्ञान है. There is the complete knowledge in the ladder. हमने कैसे 84 जन्म लिए ये याद रहना चाहिए. You should remember how we had 84 births. तो ये समझ की बात है ना? So, this is something to understand, isn't it? तो जिसको याद रहेगा हमने कैसे 84 जन्म लिए, तो ये भी याद रहेगा कि हम कैसे पतित बने और कैसे पावन बने. Those who remember how they had 84 births will also remember how they became impure and how they became pure. एक के संग के रंग में प्रकृति कला आने से पावन बने. They became pure by coming in the color of the company of the one in practice. और अनेकों के संग के रंग में आने से पतित बने. And by coming in the color of the company of many, they became impure. ये संग का रंग कोई बुद्धि का ही नहीं रहा. This color of the company wasn't limited just to the intellect. मन वचन कर्म संबंध के आधार पर संघ का रंग चढ़ता है. But the color of the company is applied to the soul based on the mind, speech, actions and relationships. तो द्वापर युग से पतन क्यों हुआ? So, why did the fall start from the copper age? क्योंकि इब्राहिम बुद्ध क्राइस्ट अनेक अनेक प्रकार के द्वैतवादी दूसरा मत धर्म फैलाने वाली आत्माओं के संसर्ग संपर्क में हम भारतवासी आने लगे. इट इज बिकॉज वी भारतवासी स्टार्टेड कमिंग इन कॉन्टेक्ट एंड कनेक्शन विद अब्राहम बुद्ध एंड क्राइस्ट. मेनी काइंड ऑफ ड्यूअलिस्ट हु स्प्रेड वेरियस ओपिनियंस एंड रिलीजियंस. तो भारत का पतन हो गया. सो भारत डिग्रेडेड. तो जरूर जो पहले आए हैं उन्होंने 84 जन्म लिए. सो डेफिनेटली द वंस हु केम फर्स्ट हैड 84 बर्थ्स. पहले आए. Those who came first. माने सतयुग में. Does it mean in the golden age? सतयुग में भी तो कोई पहले जन्म में आए होंगे, कोई दूसरे तीसरे जन्म में. In the golden age too, some must have come in the first birth and some in the second and third birth.
तो जो सतयुग में भी सबसे फर्स्ट जन्म में आए, पूरे जिन्होंने 84 जन्म लिए, वो ही पक्के देवता है। इन द गोल्डन एज टू दोज हु केम इन द वेरी फर्स्ट बर्थ, द वंस हु हैड द फुल 84 बर्थ्स, ओनली दे आर द फर्म डीटीज। और बाकी 82, 83, 81 बर्थ लेने वाले पक्के देवता धर्म के नहीं है। एंड द रिमेनिंग वंस हु हैव 82, 83, 81 बर्थ्स डोंट बिलोंग टू द डीटी रिलीजियन फर्मली। जरूर वो कन्वर्ट होने वाली आत्माएं। दे आर डेफिनेटली द सोल्स हु कन्वर्ट। तो बाप 84 जन्म बता करके फिर कहते हैं इनके बहुत जन्मों के अंत के साधारण तन में प्रवेश करता हूँ। सो द फादर मेंशंस द 84 बर्थ्स एंड देन सेज, आई एंटर दिस वंस ऑर्डिनरी बॉडी एट द एंड ऑफ हिज मेनी बर्थ्स। क्या कहा? व्हाट वाज सेड? 84 जन्म बताए कर फिर कहते हैं। आफ्टर मेंशनिंग द 84 बर्थ्स ही सेज, पहले बताते हैं कि तुम्हारे 84 जन्म हैं। फर्स्ट ही सेज यू हैव 84 बर्थ्स, और बताने के बाद फिर कहते हैं। एंड आफ्टर सेइंग इट ही सेज, इनके बहुत जन्मों के अंत में, एट द एंड ऑफ दीस वंस मेनी बर्थ्स, किनके बहुत जन्मों के अंत में, एट द एंड ऑफ हूज मेनी बर्थ्स, इनके, तुम्हारे नहीं, इनके, इनके नॉट तुम्हारे, दैट इज योर्स, इनके, इनके किसकी तरफ इशारा? हु इज ही हिंटिंग एट बाय सेइंग इनके? बाजू वाली सोल। ही इज रिफरिंग टू द सोल हु इज नेक्स्ट टू हिम। कौन सी बाजू वाली सोल? विच सोल इज नेक्स्ट टू हिम? दादा लेखराज, ब्रह्मा की सोल, कृष्ण की सोल। दादा लेखराज, द सोल ऑफ ब्रह्मा, द सोल ऑफ कृष्णा। इनके बहुत जन्मों के अंत में साधारण तन में प्रवेश करता हूँ। एट द एंड ऑफ दिस वंस मेनी बर्थ्स आई एंटर एन ऑर्डिनरी बॉडी। इस दुनिया में साधारण तन किसे कहा जाए? इन दिस वर्ल्ड हु विल बी कॉल्ड एन ऑर्डिनरी बॉडी? और असाधारण तन किसे कहा जाए? एंड हु विल बी कॉल्ड एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बॉडी? पहले पेज का मध्यांत, एंड ऑफ द मिडिल पार्ट ऑफ द फर्स्ट पेज। तो बहुत जन्मों के साधारण तन में प्रवेश करता हूँ। सो आई एंटर द ऑर्डिनरी बॉडी ऑफ मेनी बर्ड्स। तो उस हिसाब से ब्रह्मा के तन को साधारण तन नहीं कहा जा सकता। अकॉर्डिंग टू दिस द बॉडी ऑफ ब्रह्मा कांट बी कॉल्ड एन ऑर्डिनरी बॉडी, क्योंकि ब्रह्मा का तन अच्छा खासा। बिकॉज द बॉडी ऑफ ब्रह्मा वॉज फिट एंड फाइन, गोरा चिट्ठा राजाओं के मुआफिक व्यक्तित्व वाला तन था। इट हैड अ फेयर कॉम्प्लेक्शन एंड अ रॉयल पर्सनैलिटी, उनका आकर्षण ही विशेष था शिव बाबा के प्रवेश करने से पहले ही। ही हैड अ स्पेशल अट्रैक्शन इवन बिफोर शिव बाबा एंटर्ड हिम। तो उसको साधारण तन नहीं कह सकते। सो इट कांट बी कॉल्ड एन ऑर्डिनरी बॉडी, आर्थिक रीति से भी साधारण नहीं और शारीरिक रीति से भी साधारण तन नहीं कहा जा सकता। इट कांट बी कॉल्ड ऑर्डिनरी विथ रेस्पेक्ट टू हिज फाइनेंशियल स्टेटस एंड फिजिकली ईदर। इट कांट बी कॉल्ड एन ऑर्डिनरी बॉडी। इसलिए यहाँ बोला कि 84 जन्म बताकर फिर कहते हैं। दिस इज व्हाई हियर इट वाज सेड आफ्टर मेंशनिंग द 84 बर्थ्स ही सेज, यानी पहले 84 जन्म बताते हैं ब्रह्मा के तन द्वारा। दैट मीन्स टू द बॉडी ऑफ ब्रह्मा फर्स्ट ही मेंशंस द 84 बर्थ्स, फिर कहते हैं इनके बहुत जन्मों के अंत में साधारण तन में प्रवेश करता हूँ। देन ही सेज एट द एंड ऑफ दिस वंस मेनी बर्थ्स आई एंटर एन ऑर्डिनरी बॉडी, अर्थात ब्रह्मा का भी जब 84 जन्म का अंत होता है 69 में, तो 69 में वो आत्मा भी सूक्ष्म शरीर धारण करती है। इट मीन्स व्हेन द 84th बर्थ ऑफ ब्रह्मा एंड्स इन 69 दैट सोल टेक्स ऑन अ सर्टल बॉडी, और सूक्ष्म शरीर भी जब पूरा होता है, एंड व्हेन द सर्टल बॉडी ऑल्सो कम्प्लीट्स इट्स एज, तब वो आत्मा जिस ब्राह्मण बच्चे का आधार लेती है, देन द ब्राह्मिन चाइल्ड हु सपोर्ट दैट ब्रह्मा सोल टेक्स, वो बच्चा ही ब्रह्मा कहा जाता है। दैट चाइल्ड इन सेल्फ इज कॉल्ड ब्रह्मा, क्योंकि ब्रह्मा तन में ही परमात्मा शिव को प्रवेश करना है। इट इज बिकॉज द सुप्रीम सोल शिव हैज टू एंटर ओनली द बॉडी ऑफ ब्रह्मा, क्योंकि ब्रह्मा की सोल उसमें प्रवेश होती है। इट इज बिकॉज द सोल ऑफ ब्रह्मा एंटर्स हिम, जिसकी यादगार शंकर के मस्तक पर आज भी चंद्रमा अधूरा दिखाया जाता है।
इन इट्स मेमोरियल अ क्रेसेंट मून इज शोन ऑन द हेड ऑफ शंकर इवन टुडे। इसलिए बोला कि 84 जन्म बताकर फिर कहते हैं इनके बहुत जन्मों के अंत में साधारण तन में प्रवेश करता हूँ। दैट इज व्हाई इट वाज सेड आफ्टर मेंशनिंग योर 84 बर्थ्स द फादर सेज आई एंटर द ऑर्डिनरी बॉडी ऑफ दिस वन एट द एंड ऑफ हिज मेनी बर्थ्स। फिर इनका नाम रखता हूँ ब्रह्मा। देन आई नेम हिम ब्रह्मा। क्या वॉट पहले भी नाम रखा क्या? वॉट डिड ही नेम हिम बिफोर एज वेल? ब्रह्मा। ब्रह्मा लेकिन वो हो गया साकार ब्रह्मा, साकारी स्टेज वाला। बट दैट वॉज अ कॉर्पोरियल ब्रह्मा, द वन विद अ कॉर्पोरियल स्टेज। क्योंकि ब्रह्मा का एक भी फोटो ऐसा नहीं मिलेगा जो धर्म पिताओं की तरह निराकारी स्टेज वाला हो। बिकॉज यू वोंट फाइंड इवन अ सिंगल फोटो ऑफ ब्रह्मा दैट वुड हैव एन इनकॉर्पोरियल स्टेज लाइक द रिलीजियस फादर्स। महात्मा बुद्ध का फोटो देखो। सी द फोटो मीनिंग पिक्चर्स ऑफ महात्मा बुद्ध। क्राइस्ट का फोटो देखो, गुरु नानक का फोटो देखो। सी द फोटो ऑफ क्राइस्ट, द फोटो ऑफ गुरु नानक। उसमें निराकारी आत्मिक स्टेज झलक रही है आँखों से ही। द इनकॉर्पोरियल स्टेज, द सोल कॉन्शियस स्टेज इज विजिबल इन इट जस्ट थ्रू देयर आईज। लेकिन ब्रह्मा की फोटो में निराकारी स्टेज नहीं दिखाई गई। बट द इनकॉर्पोरियल स्टेज इजंट शोन इन द फोटो ऑफ ब्रह्मा। क्योंकि माँ होती है साकारी और बाप होता है निराकारी। इट इज बिकॉज अ मदर इज कॉर्पोरियल एंड अ फादर इज इनकॉर्पोरियल। ऐसा पहले भी बाबा ने मुरली में बोला हुआ है। बाबा हैज सेड दिस इन द मुरली अर्लियर टू। तो फिर इनका नाम रखता हूँ ब्रह्मा। सो देन आई नेम हिम ब्रह्मा। इसलिए एक वाणी में कहा है ये ब्रह्मा चला जावे तो क्या स्वर्ग की स्थापना नहीं होगी? दिस इज व्हाई इट हैज बीन सेड इन अ वाणी इफ दिस ब्रह्मा गोज अवे वुड हेवन बी एस्टेब्लिश्ड। होगी? इट विल। भले ये ब्रह्मा चला जावे, ऑल्दो दिस ब्रह्मा गोज अवे, तो जो भी जिस तन में भी प्रवेश करेंगे उसका नाम ब्रह्मा रखना पड़े। विच एवर बॉडी आई एंटर विल हैव टू बी नेम्ड ब्रह्मा। ऐसे बोला। दिस वॉज सेड। तो इनका नाम रखता हूँ ब्रह्मा, इन द्वारा ब्राह्मण रचता हूँ। सो आई नेम हिम ब्रह्मा एंड आई क्रिएट ब्राह्मिन्स थ्रू दिस वन। इन द्वारा ब्राह्मण रचता हूँ, किन द्वारा? आई क्रिएट ब्राह्मिन्स थ्रू दिस वन। थ्रू हूम? दादा लेखराज के तन द्वारा ब्राह्मण रचता हूँ, यानी ब्राह्मण धर्म की स्थापना उस ब्रह्मा के द्वारा हुई। थ्रू द बॉडी ऑफ दादा लेखराज ब्रह्मा आई क्रिएट ब्राह्मिन्स, मीनिंग देयर वॉज द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ द ब्राह्मिन रिलीजियन थ्रू दैट ब्रह्मा। क्योंकि ब्राह्मण भी साकार होंगे या निराकार या आकारी? बिकॉज विल द ब्राह्मिन्स बी कॉर्पोरियल, इनकॉर्पोरियल और सर्टल? साकार होंगे। दे विल बी कॉर्पोरियल। तो साकार की रचना भी साकार के द्वारा होगी। सो द कॉर्पोरियल वंस विल ऑल्सो बी क्रिएटेड थ्रू सम वन कॉर्पोरियल। ब्राह्मण धर्म रचता हूँ दादा लेखराज के द्वारा। आई क्रिएट द ब्राह्मिन रिलीजियन थ्रू दादा लेखराज। ये नहीं कहा कि देवता रचता हूँ। ही डिडंट से आई क्रिएट द डीटीज। और कहते भी तो प्रैक्टिकल में तो होना चाहिए फिर। एंड हैड ही सेड इट, इट शुड हैव हैपेंड इन प्रैक्टिस। 69 के बाद कोई कह सकता है कि मैं देवता बन गया हूँ? कैन एनीवन से आफ्टर 69 आई हैव बिकम अ डीटी? या देवी देवता सनातन धर्म की स्थापना हो गई है? और दैट द एंशियंट डीटी रिलीजियन हैज बीन एस्टेब्लिश्ड। क्योंकि देवी देवता सनातन धर्म की स्थापना हो जाए तो दूसरे धर्मों का विनाश होना चाहिए। इट इज बिकॉज इफ द एंशियंट डीटी रिलीजन इज एस्टेब्लिश्ड द अदर रिलीजियंस शुड बी डिस्ट्रॉयड। जब तुम्हारी पूरी राजधानी स्थापन हो जाएगी तो सब धर्म खलास हो जाएंगे। वेन योर कम्प्लीट कैपिटल इज एस्टेब्लिश्ड ऑल द अदर रिलीजियंस विल बी डिस्ट्रॉयड। तो ब्राह्मण रचता हूँ ब्रह्मा द्वारा। सो आई क्रिएट ब्राह्मिन्स थ्रू ब्रह्मा। नहीं तो ब्राह्मण कहाँ से लाऊं? अदरवाइज वेयर विल आई गेट द ब्राह्मिन्स फ्रॉम? तो ये हुई फर्स्ट मशीनरी ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचने की। सो दिस इज द फर्स्ट मशीनरी टू क्रिएट ब्राह्मिन्स थ्रू ब्रह्मा। और सेकेंड मशीनरी क्या है? एंड वॉट इज द सेकेंड मशीनरी? नहीं, समवन मस्ट हैव सेड समथिंग। नो, ब्राह्मणों को फिर बैठ शिक्षा दे करके ब्राह्मण से देवता बनाता हूँ। देन आई सिट एंड टीच द ब्राह्मिन्स एंड मेक देम फ्रॉम ब्राह्मिन्स इनटू डीटीज। तो देवता बनाने का कार्य देवता के थ्रू ही होगा।
So the task of making someone into deities will be done through a deity alone. जैसे लायर की पढ़ाई लायर ही पढ़ाएगा. Just like a lawyer himself will teach the studies of law. डॉक्टर की पढ़ाई डॉक्टर ही पढ़ाएगा. A doctor himself will teach the studies of medicine. ऐसे ही देवता बनाने की पढ़ाई देवता के थ्रू ही पढ़ाई जाएगी. Similarly, the study of becoming a deity will be taught through a deity himself. तो वही ब्रह्मा जो साकार तनधारी था अपना शरीर छोड़ता है तो सूक्ष्म बतनवासी ब्रह्मा देवता बनता है. So the same Brahma who was a corporeal bodily being, when he leaves his body, he becomes Brahma, the subtle world dweller, a deity. Brahma, so Vishnu. It is said Brahma, so Vishnu. Vishnu तो बाद में बनेगा. He will become Vishnu later on. लेकिन विष्णु बनने से पहले एक बीच की स्टेज और है. But before becoming Vishnu, there is another stage in between. जिसको कहते हैं शंकर. Which is called Shankar. Shankar अर्थात mix. Shankar means mixed. Satopradhan Shiv. Satopradhan Shiv meaning consisting in the quality of goodness and purity. Satya hi Satya. He is just truth. Rajopradhan Brahma. और तमो प्रधान वो आत्मा जो यज्ञ के आदि में छोड़ करके गई थी राम वाली आत्मा. रज प्रधान ब्रह्मा एंड द सोल हु लेफ्ट द यज्ञ इन द बिगनिंग ऑफ द यज्ञ द सोल ऑफ राम इज तमो प्रधान. रज प्रधान मीनिंग डोमिनेटेड बाय द क्वालिटी ऑफ एक्टिविटी एंड पैशन. तमो प्रधान मीनिंग डोमिनेटेड बाय डार्कनेस और इग्नोरेंस. तो सत्य रज तम तीनों गुणों का मेल ये हो गया शंकर. सो द कॉम्बिनेशन ऑफ द थ्री क्वालिटीज सत रज एंड तम इज शंकर. जैसे कहते हैं वर्ण शंकर. जस्ट लाइक इट इज सेड वर्ण शंकर मीनिंग अ पर्सन ऑफ मिक्स्ड कास्ट और रेस. तो ब्राह्मण कहाँ से लाऊं? सो वेयर विल आई ब्रिंग ब्राह्मण्स फ्रॉम. ब्रह्मा का बाप कभी सुना है क्या? हैव यू एवर हर्ड ऑफ ब्रह्मास फादर? कोई ब्रह्मा का भी बाप होता है क्या? इज देयर एनी फादर ऑफ ब्रह्मा टू? किसे कहेंगे ब्रह्मा का बाप? हु विल यू कॉल द फादर ऑफ ब्रह्मा? जरूर कहेंगे भगवान. डेफिनेटली इट विल बी सेड टू बी गॉड. ब्रह्मा का बाप कौन? हु इज द फादर ऑफ ब्रह्मा? भगवान गॉड. ब्रह्मा और विष्णु को दिखाते हैं सूक्ष्म बतन में. ब्रह्मा एंड विष्णु आर शोन इन द सटल वर्ल्ड. शंकर को क्यों छोड़ दिया? Why did he leave Shankar? शंकर को नहीं दिखाते हैं सूक्ष्म बतन में. Isn't Shankar shown in the subtle world? सूक्ष्म बतन में तो दिखाते हैं. He is definitely shown in the subtle world. लेकिन सूक्ष्म बतन में भी सबसे ऊंचे तबके में. But even in the subtle world, they show him in the highest level. ब्रह्मापुरी से भी ऊपर विष्णुपुरी और विष्णुपुरी से भी ऊपर परम धाम की ओर शंकरपुरी दिखाई जाती. The abode of Vishnu is higher than even the abode of Brahma, and higher than even the abode of Vishnu towards the supreme abode, the abode of Shankar is shown. ये है ऊंचे से ऊंची स्टेज. This is the highest on high stage. मनुष्य तन रूप धारी. He is the one who has the body, the form of a human being. देवताओं में जो ऊंची से ऊंची स्टेज है उसको कहा जाता है देव देव महादेव. The highest on high stage amongst the deities is called Dev Dev Mahadev, meaning deity of the deities, the greatest deity. तो देवताओं में भी सबसे बड़ा. So he is the greatest amongst all the deities. इसलिए वाणियों में मुरलियों ने बोला हुआ है next to Shiv है शंकर. That is why it is said in the Vani, the Murli, next to Shiv is Shankar. Next to Shiv है प्रजापिता. Next to Shiv is Prajapita. Next to Shiv है कृष्ण. And next to Shiv is Krishna. तो शिव ज्योति बिंदु के बाद जो गार्ड का रूप है वो परमात्मा शिव का ये स्वरूप है. So the form of God after Shiv, the point of light, is this form of the supreme soul Shiv. चाहे उसको संगम में कृष्ण कहा जाए चाहे शंकर कहा जाए और चाहे प्रजापिता कहा जाए. Whether he is called the confluence is Krishna, Shankar or Prajapita, it is one and the same. तो ब्रह्मा विष्णु को दिखाते हैं सूक्ष्म बतन में. So Brahma and Vishnu are shown in the subtle world.
तो ब्रह्मा का बाप कौन हुआ? सो हु इज द फादर ऑफ ब्रह्मा? है ब्रह्मा, ब्रह्मा ने बड़ी और मा माने माँ, ब्रह्म माँ, ब्रह्म मीन्स सीनियर एंड माँ मीन्स मदर। तो बड़ी माँ को रचने वाला कोई बड़ा बाप भी होगा कि ऐसे ही बड़ी माँ बन गई? सो विल देयर बी अ सीनियर फादर हु क्रिएट्स द सीनियर मदर और डिड शी बिकम द सीनियर मदर ऑन हर ओन? तो बड़ी माँ शब्द ही जाहिर करता है कि कोई बड़ा बाप भी है जिसने उस माँ को रचा। द वर्ड सीनियर मदर इटसेल्फ स्पेसिफाइज दैट देयर इज ऑल्सो अ सीनियर फादर हु क्रिएटेड दैट मदर। क्योंकि बच्चे तो बाद में रचे जाते हैं। बिकॉज द चिल्ड्रन आर क्रिएटेड लेटर। पहले तो माँ रची जाती है। फर्स्ट द मदर इज क्रिएटेड। तो ब्रह्मा हुई बन्नी। सो ब्रह्मा इज द बन्नी मीनिंग वाइफ। और उसको रचने वाला हुआ प्रजापिता ब्रह्मा। एंड द वन हु क्रिएट्स हर इज प्रजापिता ब्रह्मा। यज्ञ के आदि में, इन द बिगिनिंग ऑफ द यज्ञ। क्योंकि बन्नी बन ही तब सकती है जब बन्ना साकार में हो। इट इज बिकॉज द बन्नी कैन बी क्रिएटेड ओनली वेन द बन्ना मीनिंग हस्बैंड इज इन द कॉर्पोरियल फॉर्म। शिव ज्योति बिंदु को बन्ना नहीं कह सकते। शिव द पॉइंट ऑफ लाइट कांट बी कॉल्ड बन्ना। वो किसी का पति नहीं बन सकता जब तक शरीर धारण न करे। ही कांट बिकम समवंस हस्बैंड अंटिल ही टेक्स ऑन अ बॉडी। क्योंकि बिंदु बिंदु आत्माएं सब आपस में भाई भाई। बिकॉज ऑल द पॉइंट सोल्स आर ब्रदर्स फॉर ईच अदर। और बिंदु बिंदु आत्माओं का बाप शिव सिर्फ बाप है। एंड शिव द फादर ऑफ द पॉइंट सोल्स इज ओनली द फादर। उसको दूसरा संबंध नहीं कह सकते। यू कांट कॉल हिम विथ एनी अदर रिलेशनशिप। दूसरे संबंध शिव ज्योति बिंदु बाप के बच्चों के साथ कब बनते हैं? When are the other relationships of Shiv, the point of light father, formed with the children? जब साकार में शरीर में प्रवेश करे। When he enters a body in the corporeal form. तो साकार प्रजापिता में प्रवेश करके परमात्मा शिव ने ब्रह्मा को भी अपनी बन्नी बनाया। So the supreme soul Shiv entered the corporeal prajapita and made Brahma also his banni. तो ब्रह्मा बच्चा भी है। So Brahma is also a child. Murli mein bola. It has been said in the Murli. Brahma bachcha bhi hai to ye meri banni bhi hai. Brahma is my child and he is also my banni. To Brahma ka baap kabhi suna hai kya? So have you ever heard of Brahma's father? Zarur Bhagwan hi kahenge. Definitely it will be God himself. Brahma aur Vishnu ko dikhate hain sukshm vatan mein. Brahma and Vishnu are shown in the subtle world. बाप तो कहते हैं मैं इनके 84 जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ। द फादर सेज आई एंटर दिस वन एट द एंड ऑफ हिज 84 बर्थ्स। अडॉप्ट किया जाता है तो नाम बदली किया जाता है। व्हेन समवन इज अडॉप्टेड हिज नेम इज चेंज्ड। अब अडॉप्शन साकार में होगी या निराकार में? वेल विल देयर बी अडॉप्शन इन द कॉर्पोरियल और इन द इनकॉर्पोरियल? अडॉप्शन तो साकार में ही होगी। There will definitely be adoption in the corporeal. क्यों? Why? क्योंकि adopt किया जाता है रचना को। Adopt करने वाला होता है रचयिता। It is because the one who is adopted is the creation, and the one who adopts is the creator. आत्माओं का बाप शिव ज्योति बिंदु। The father of the souls is Shiv, the point of light. तो आत्माएं भी अनादि। So the souls are eternal. और परमात्मा शिव ज्योति बिंदु भी अनादि। एंड द सुप्रीम सोल शिव द पॉइंट ऑफ लाइट इज ऑल्सो इटर्नल। इसमें रचने की बात ही नहीं। देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ क्रिएटिंग इन दिस। जो चीज रची जाती है उसको अनादि नहीं कहा जा सकता। एनीथिंग दैट इज क्रिएटेड कांट बी कॉल्ड इटर्नल। तो रचयिता बाप शिव और आत्मा ये अनादि हैं। सो द क्रिएटर फादर शिव एंड द सोल्स आर इटर्नल। इनका रचयिता और रचना का संबंध नहीं हो सकता। दे कांट हैव अ रिलेशनशिप ऑफ क्रिएटर एंड क्रिएशन। क्योंकि जो चीज रची जाती है वो कोई नई चीज हुई जो पहले नहीं थी। इट इज बिकॉज समथिंग दैट इज क्रिएटेड इज न्यू। इट इज समथिंग दैट डिडंट एग्जिस्ट बिफोर। तो जब अडॉप्ट किया जाता है तो नाम बदली किया जाता है। सो व्हेन समवन इज अडॉप्टेड हिज नेम इज चेंज्ड।
भारतीय परंपरा में भी ऐसे है. इट इज लाइक दिस इन द इंडियन ट्रेडिशन टू. सन्यासी जब किसी शिष्य को अपना बनाते हैं तो उसका नाम बदल देते हैं. When the sannyasis make someone their disciple, they change their name. कन्या जब शादी होकर के अपने घर में जाती है तो उसका पीहर का नाम बदल दिया जाता है. When a maiden is married and when she goes to her home, her maiden name is changed. तो शिव बाबा भी जब ब्रह्मा को अपनी बन्नी बनाते हैं तो ब्रह्मा का नाम बदल जाता है. So, when Shiv Baba makes Brahma his banni, then Brahma's name is changed. पहले नाम था दादा लेखराज. First his name was Dada Lekhraj. फिर नाम बदल के क्या हो गया? ब्रह्मा. Then the name changed to what? Brahma. किसने बदला? Who changed it? बदलने वाला कौन? Who is the one who changed it? Shiv. Is it Shiv? Shiv क्या बिंदु ऊपर से आवाज आई क्या? Did the voice come from Shiv, the point above? जरूर किसी ने तो बताया. Definitely someone must have told Dada Lekhraj. कि तुम्हारे साक्षात्कारों का ये अर्थ है. This is the meaning of your visions. वरना ब्रह्मा तो खुद ही मुझे हुए थे. Otherwise, Brahma himself was confused at that time. तो जिसने बताया वो ही रचयिता हुआ. So the one who told him the meaning of his visions is himself the creator. तो नाम बदली किया जाता है. So the name is changed. दादा लेखराज का नाम बदल करके क्या हुआ? To what did the name Dada Lekhraj change? ब्रह्मा. ब्रह्मा. संन्यास भी कराया जाता है. People are made to do sannyas, that is practice of renunciation. सन्यासी भी जब सन्यास करते हैं तो फौरन भूल नहीं जाते हैं अपने पिछले नाम रूप को, देश काल को. Even when the sannyasis renounce the worldly life, they don't forget their previous name and form, place and time immediately. जब तक जीते हैं तो याद जरूर रहता है. They certainly remember it as long as they live. तुमको भी याद रहेगी. You will also remember them. परंतु तुमको उनके लिए वैराग्य है. But you have disinterest for them. किसके लिए? For what? अपने पूर्व जन्म के नाम रूप के लिए वैराग्य है. You have disinterest for your previous birth's name and form. पूर्व जन्म का नाम और रूप, देश काल संबंधी सब सबसे वैराग्य. You have disinterest for the name, form, country, time, relatives and everything of the previous birth. क्योंकि तुम जानते हो ये सब कब्र दाखिल होने वाले. Because you know that all of them are going to be buried in the grave. सब मिट्टी में मिल जाएंगे. Everyone will end up in soil. इसलिए हम उनको याद क्यों करें? This is why. Why should we remember them? ये दुनिया के जो लौकिक संबंध है सब धूल में मिलने वाले हैं. All the laukik, that is worldly relationships of this world, are going to mix with the soil. कोई संबंधी काम नहीं आवेगा अंत समय में. No relative will be of any use at the end. देह और देह के संबंधी किसी के काम आने वाले नहीं है. सब संबंध झूठे हो जाएंगे. The body and bodily relatives will be of no use to anyone. All these relations will be proved to be false. क्योंकि जब महाविनाश का महाप्रकोप होगा दुनिया में तो सबको अपनी अपनी पड़ेगी. It is because when there will be the great fury of the great destruction in this world, then everyone will think about himself. कोई किसी को देखने वाला नहीं होगा. There will be no one to look at someone else. एक परमात्मा बाप ही सबका रक्षक होगा. Only the one supreme soul father will be the protector of everyone. तो ये सब कब्र दाखिल होने वाले हैं. So all these are going to be buried in the grave. इसलिए हम उनको याद क्यों करें जो कब्र दाखिल होने वाले हैं? This is why. Why should we remember those who are going to be buried in the grave? ज्ञान से सब कुछ समझना है अच्छी रीति. We have to understand everything properly through the knowledge. वो भी ज्ञान से ही घर बार छोड़ते हैं साधु सन्यासी. The sages and sannyasis also leave their household because of knowledge. क्या? What? उनको वैराग्य कब आता है? When do even they have disinterest? हैं? कुछ न कुछ ज्ञान होता है नश्वरता का. They have the knowledge of nashwarta, that is the perishable nature, to some extent. ये प्रपंच कुछ भी नहीं.
दीज वर्ल्डली अफेयर्स एंड एंटेंगलमेंट्स आर नथिंग. तो छोड़ देते हैं. सो दे लीव इट. तो यहाँ भी जब ज्ञान बुद्धि में उपजता है तो वैराग आता है सच्चा. हियर टू व्हेन द नॉलेज इमर्जेस इन द इंटेलेक्ट यू हैव द ट्रू डिसइंटरेस्ट. इसलिए भक्ति मार्ग में कहते हैं बिन वैराग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई. दैट इज व्हाई इट इज सेड इन द पाथ ऑफ भक्ति बिनु वैराग विवेक न होई, राम कृपा बिन सुलभ न सोई. मीनिंग देयर कैनॉट बी एनलाइटमेंट विदाउट डिसइंटरेस्ट. इट इज नॉट इजी टू अटेंड डिसइंटरेस्ट विदाउट गॉड्स ग्रेस. जब तक वैराग्य उत्पन्न नहीं होता तब तक ज्ञान नहीं पैदा हो सकता. नॉलेज कांट इमर्ज इन समवन अनलेस ही डेवलप्स डिसइंटरेस्ट. तो सच्चा वैराग्य चाहिए. सो ट्रू डिसइंटरेस्ट इज रिक्वायर्ड. त्याग चाहिए. सैक्रिफाइस इज रिक्वायर्ड. तो ज्ञान पैदा होता है. देन द नॉलेज इमर्जेस. परमात्मा की पहचान होती है. एंड यू गेन द रिकग्निशन ऑफ सुप्रीम सोल. नहीं तो नहीं हो सकती. अदरवाइज यू कांट गेन हिज रिकग्निशन. तो उन सन्यासियों से पूछा जाए घर बार कैसे छोड़ा तो वो बताती नहीं है. इफ यू आस्क दो सन्यासीज हाउ दे लेफ्ट देयर हाउस होल्ड दे नेवर से दैट टू एनीवन. ब्राह्मणों की दुनिया में भी उन सन्यासियों से पूछा जाए तुमने घर बार कैसे छोड़ा तो पूरी सच्ची बात नहीं बताएंगे कि हमने कैसे छोड़ा. इवन इन द ब्राह्मण वर्ल्ड इफ यू आस्क द सन्यासीज हाउ दे लेफ्ट देयर हाउस होल्ड दे वोंट टेल यू द कम्प्लीट ट्रूथ हाउ दे लेफ्ट इट. तो फिर उनको युक्ति से कहा जाता है आपको कैसे वैराग आया है. देन दे आर आस्क्ड टैक्टफुली हाउ डिड यू डेवलप डिसइंटरेस्ट. हमको सुनाओ तो हम भी ऐसा करें. प्लीज टेल अस सो दैट वी कैन ऑल्सो डू लाइक वाइज. तुम टेम्पटेशन देते हो कि पवित्र बनो. यू गिव द टेम्पटेशन टू बिकम प्योर टू अदर्स. बाकी तुमको सब याद है. एज फॉर द रेस्ट यू रिमेम्बर एवरीथिंग. छोटेपन से लेकर सब बता सकते हो. यू कैन से एवरीथिंग फ्रॉम द टाइम ऑफ योर चाइल्डहुड. बुद्धि में सारा ज्ञान है. यू हैव द कम्प्लीट नॉलेज इन योर इंटेलेक्ट. कैसे ये सब ड्रामा के एक्टर्स हैं जो पार्ट बजाते आए हैं. हाउ ऑल दिस आर द एक्टर्स ऑफ द ड्रामा हु हैव बीन प्लेइंग पार्ट्स. अभी कलयुग की कर्म बंधन टूटने का है सबका. नाउ द आयरन एज कार्मिक बॉन्डेजेस ऑफ एवरीवन आर गोइंग टू ब्रेक. जो भी कलयुग के कर्म बंधन हैं, जिन जिन आत्माओं के साथ कर्मों के बंधन हैं, वो सब टूट जाने वाले हैं. All the karmic bondages of the iron age that we have with various souls are going to break. फिर जाएंगे हम शांति धाम. And then we will go to the abode of peace. जब तक 63 जन्मों के कर्मों का हिसाब किताब चुकतू नहीं होता है तब तक कोई आत्मा शांति धाम में नहीं जा सकती. Until the karmic accounts of the 63 births are cleared, no soul can go to the abode of peace. तो शांति धाम जाना कोई शरीर छोड़ करके जाने की बात नहीं है. टू गो टू द एबोड ऑफ पीस डजंट मीन दैट यू हैव टू लीव द बॉडी एंड गो देयर. शांति स्टेज में स्थिर होने की बात है. इट इज अबाउट स्टेबलाइजिंग इन अ पीसफुल स्टेज. कि कोई भी आत्मा शांति स्टेज में स्थिर तब तक नहीं हो सकती जब तक देह और देह के संबंधों का बंधन बंधा हुआ है. No soul can stabilize itself in the peaceful stage until there is the bondage of the body and bodily relationships. तो वहाँ शांति धाम से सब का नया संबंध जुटेगा वापस आने के बाद. So after coming back from the abode of peace, everyone's new relationship will be formed. समझाने की पॉइंट भी बाबा अच्छी अच्छी देते रहते हैं. Baba keeps giving us nice points to explain to others. यही भारतवासी आदि सनातन देवी देवता धर्म वाले थे तो वॉइसलेस थे. When these very Bharatvasis were the ones who belonged to the ancient deity religion, they were voiceless. फिर 84 जन्मों के बाद विशेष बने. Then they became vicious after having 84 births. पहले वॉइसलेस थे, निर्विकारी थे. Earlier they were voiceless. They were निर्विकारी, that is voiceless. किसका संग किया? Whose company did they take? संग तारे कुसंग बोरे. संग तारे कुसंग बोरे.
दैट इज गुड कंपनी टेक्स यू अक्रॉस एंड बैड कंपनी ड्राउन्स यू। तो किसका संग किया? सो हुज कंपनी डिड दे टेक? अरे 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 वकील बनते हैं तो किसका संग करते हैं? अरे व्हेन यू बिकम अ लॉयर हुज कंपनी डू यू टेक? वकील का संग करते हैं। यू टेक द कंपनी ऑफ अ लॉयर। डॉक्टर बनते हैं तो किसका संग करते हैं? डॉक्टर का संग करते हैं। व्हेन यू बिकम अ डॉक्टर हुज कंपनी डू यू टेक? यू टेक द कंपनी ऑफ अ डॉक्टर। तो राजा बनना है तो किसका संग करना पड़े? सो इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ किंग हुज कंपनी शुड यू टेक? जरूर जो राजाओं का राजा बनने वाला हो। डेफिनेटली द वन हु इज गोइंग टू बिकम द किंग ऑफ द किंग्स। जिसके ऊपर कोई राजा ही चला न सके। द वन हु कांट बी रूल्ड बाई एनी वन। यज्ञ के आदि में भी उसके ऊपर कोई राजा ही चला नहीं सकता। इन द बिगनिंग ऑफ द यज्ञ टू नो वन कुड रूल ओवर हिम। इसलिए बाबा याद दिलाते मुरलियों। दैट इज वाई बाबा रिमाइंड्स अस इन द मुरलीज। ऐसे ऐसे बच्चे थे जो मम्मा बाबा को भी डायरेक्शन देते थे। देर वेर सच चिल्ड्रन हु यूज टू गिव डायरेक्शंस टू इवन मम्मा एंड बाबा। ड्रिल कराते थे, टीचर बन करके बैठते थे। दे यूज टू मेक देम परफॉर्म द ड्रिल। दे यूज टू सिट एज टीचर्स। हम उनके डायरेक्शन पर चलते थे। वी यूज टू फॉलो देयर डायरेक्शंस। हम माने कौन? वी मीन्स हु? मम्मा बाबा भी उनके डायरेक्शन पर चलते थे। मम्मा एंड बाबा ऑल्सो यूज टू फॉलो देयर डायरेक्शंस। तो ऐसी पावरफुल आत्मा है जो मम्मा बाबा को भी अपने कंट्रोल में रखती थी। सो सच पावरफुल सोल्स हु यूज टू कीप इवन मम्मा एंड बाबा अंडर देयर कंट्रोल। क्या वो इन दीदी दादी और दादाओं के कंट्रोल में आ जाएंगे? विल दे कम अंडर द कंट्रोल ऑफ दीज दीदीज दादीज एंड दादाज? अरे उनको तो छोड़ो। अरे लीव देम असाइड। उन आत्माओं का जो आदि का सारा ग्रुप है जो शरीर छोड़ करके गया था। द होल ग्रुप ऑफ दो सोल्स एट द बिगनिंग हु लेफ्ट देयर बॉडी एंड वेंट अवे। और फिर अब शरीर दोबारा लेकर के यज्ञ में आया हुआ है। एंड नाउ अगेन दे हैव कम टू द यज्ञ विद अनदर बॉडी। और सारे ग्रुप में से कोई भी झुकने वाला नहीं हो सकता। देर कैन बी नो वन फ्रॉम दैट होल ग्रुप दैट बाउज। क्योंकि वो जन्म जन्मांतर के राजाए हैं। बिकॉज दे आर द किंग्स ऑफ मेनी बर्थ्स। किसी देहधारी से प्राप्ति करने वाली आत्माएं नहीं है। दे आरंट द सोल्स हु रिसीव अटेनमेंट्स फ्रॉम एनी बॉडीली बीइंग। वो डायरेक्ट परमपिता परमात्मा से प्राप्ति करने वाली आत्माएं। दे आर द सोल्स हु रिसीव अटेनमेंट्स फ्रॉम द सुप्रीम फादर सुप्रीम सोल डायरेक्टली। तो वो किसी देहधारी धर्मगुरु से कैसे झुकेंगे? सो हाउ विल दे बव इन फ्रंट ऑफ एनी बॉडीली रिलीजियस गुरु। इसलिए अव्यक्त वाणी में बोला हुआ है। That is why it is said in the avyakt vani, किसी देहधारी के अधीन होने वाला कभी अधिकारी नहीं बन सकता। The one who becomes subordinate to a bodily being can never become a ruler. अधीन नहीं होना है। You shouldn't become subordinate. जब परमपिता परमात्मा स्वयं आकर के हमको पढ़ाई पढ़ा रहा है, राजा ही दे रहा है। When the supreme father, supreme soul himself is teaching us after coming and is giving us the kingship. अंजाम कर रहा है बच्चे मैं तुम्हें साथ लेकर के जाऊंगा। When he is making a promise, children, I will take you along with me. तुम्हारी राजधानी स्थापन करके जाऊंगा। I will establish your capital and then go. तो कोई देहधारी मनुष्य गुरु कैसे राजधानी स्थापन कर सकते हैं? Then how can any bodily human gurus establish the capital? इब्राहिम बुद्ध क्राइस्ट आए वो भी इस पुरानी दुनिया में पुराने होकर के शरीर छोड़ करके चले गए। अब्राहम बुद्ध क्राइस्ट केम दे टू बिकेम ओल्ड इन दिस ओल्ड वर्ल्ड लेफ्ट द बॉडी एंड वेंट अवे। कहीं वापस इस दुनिया से बाहर नहीं चले गए। दे डिडंट गो बैक आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। इसी दुनिया में कहीं न कहीं पतित अवस्था में। दे आर समवेयर इन दिस वेरी वर्ल्ड इन एन इम्प्योर स्टेज। तो वो भी नीचे गिर गए। दे टू फेल। तो जो 84 जन्म लेने वाली या ज्यादा से ज्यादा जन्म लेने वाली मनुष्य आत्माएं जो इस समय पतित तमो प्रधान स्टेज में, वो कैसे ऐसी सर्विस कर सकती हैं मनुष्य से देवता बनाने की? सो द ह्यूमन सोल्स हु हैव 84 बर्थ्स और द वंस हु हैव अ मैक्सिमम ऑफ बर्थ्स हु आर इन द इम्प्योर तमो प्रधान स्टेज नाउ, हाउ कैन दे डू सच सर्विस ऑफ मेकिंग ह्यूमन बीइंग्स इनटू डीटीज? नरक को स्वर्ग बनाने की। टू मेक नरक दैट इज हेल इनटू स्वर्ग दैट इज हेवन।
ये मनुष्य गुरु तो और ही नरक बनाते हैं इस दुनिया को, वैश्याले बनाते हैं। दीज ह्यूमन गुरुज मेक दिस वर्ल्ड इन टू अ हेल इवन मोर, दे मेक इट इन टू अ वैश्याले दैट इज ब्रोथेल। शिवालय नहीं बना सकते, दे कैनॉट मेक अ शिवालय दैट इज द हाउस ऑफ शिव। तो तुम्हारी बुद्धि में सारा ज्ञान है, कैसे ये सब ड्रामा के एक्टर्स हैं जो पार्ट बजाते आए हैं। सो यू हैव ऑल द नॉलेज इन योर इंटेलेक्ट हाउ ऑल दीज सोल्स आर द एक्टर्स ऑफ द ड्रामा हु हैव बीन प्लेइंग देयर पार्ट्स। अभी कलयुग की कर्मबंधन टूटने का है सबका। नाउ द आयरन एज कार्मिक बॉन्डेजेस ऑफ एवरीवन आर अबाउट टू ब्रेक। वहाँ फिर नई दुनिया में सर्व का नया संबंध जुटेगा, समझाने की पॉइंट बाबा अच्छी अच्छी देते रहते हैं। देन देयर इन द न्यू वर्ल्ड एवरीवन्स न्यू रिलेशनशिप विल बी फॉर्म्ड। बाबा कीप्स गिविंग अस नाइस पॉइंट्स टू एक्सप्लेन टू अदर्स। ये भारतवासी आदि सनातन देवी देवता धर्म वाले थे तो वॉइसलेस थे। व्हेन दीज भारतवासीज बिलोंग टू द एंशिएंट डीटी रिलीजियन दे वर वॉइसलेस। फिर 84 जन्मों के बाद विशेष बने। Then after 84 births, they became vicious. अब फिर वॉइसलेस बनना है। Now they have to become voiceless again. परंतु पुरुषार्थ कराने वाला चाहिए। But the one who will enable them to make पुरुषार्थ is needed. क्या बनने के लिए? He is needed to make them what? वॉइसलेस बनाने के लिए। He is needed to make them voiceless. अभी तुमको बाप ने समझाया है। Now the father has explained to you. दूसरा पेज। Second page. बाप कहते हैं तुम वही हो ना? The father says you are the same ones, aren't you? बच्चे भी कहते हैं बाबा आप भी वही हैं ना? The children also say, Baba, you are also the same, aren't you? वही माना? The same means what? हैं? जरूर पहले से परिचय हुआ पड़ा है। Definitely. They are introduced to each other before. बच्चे कहते हैं आप भी वही हो ना? वही मन्ने कौन से? कर देखा था कभी? Children say you are also the same, aren't you? The same means which one? Had they ever seen the father before? हैं? स्मृति आती है? Do you get this awareness? जरूर स्मृति आती है। Definitely you get the awareness. बुद्धि को स्मृति आती है कि हम वही हैं। The intellect becomes aware. We are the same. वही बाप के बच्चे हैं। We are the children of the same father. बाप कहते हैं कल पहले भी तुमको पढ़ा करके राज्य भाग दिया था। The father says, I gave you the share of your kingship after teaching you a cycle ago as well. कल कल ऐसे करते रहेंगे। He will do the same cycle after cycle. ड्रामा में जो कुछ हुआ विघ्न पड़े फिर भी पढ़ेंगे। Whatever happened in the drama, the obstacles that were created will be created again. यज्ञ के आदम में भी विघ्न पड़े थे। Obstacles were created in the beginning of the yagya too. इसलिए अव्यक्तवाणी में बोला। That is why it has been said in the अव्यक्तवाणी। विनाश ज्वाला कब प्रज्वलित हुई? When was the flame of destruction ignited? स्थापना के साथ साथ यज्ञ कुंड से विनाश ज्वाला भी प्रज्वलित हुई। Along with the establishment, the flame of destruction was also ignited from the yagya kund, that is pit for sacrificial fire. कौन निमित्त बने? ब्रह्मा, फिर बाप, फिर बीच में घुस गए ब्राह्मण बच्चे। Who became instruments? ब्रह्मा, then the father, and the Brahmin children came in between. उन्होंने विनाश ज्वाला को प्रज्वलित करने में और आहुति दे दी। They added more ahuti, that is burnt offering, to ignite the flame of destruction. पहले निमित्त कौन बना? Who became the instrument first? है? अरे कोई लड़ाई होती है तो पकड़ा किसको जाता है? अरे when there is some fight, who is caught? है? भाई दो लड़ रहे हैं तो लड़ने वालों में दो में से किसी एक की तो गलती है। Two people are fighting. Out of the two, one of them is certainly guilty. पहली गलती एक की है, फिर दूसरी गलती दूसरे की है। फर्स्ट द मिस्टेक इज ऑफ वन पर्सन एंड देन द मिस्टेक इज ऑफ द सेकेंड पर्सन। फिर औरों की गलती एंड देन इट इज द मिस्टेक ऑफ अदर्स। तो स्पष्ट बता दिया निमित्त कौन बने। सो इट हैज बीन सेड क्लियरली हु बिकेम द इंस्ट्रूमेंट्स। ब्रह्मा, बाप और ब्राह्मण बच्चे। ब्रह्मा, the father and the Brahmin children. सभी तो हो गए।
लेकिन पहल किसने की? Everyone is included, but who started the fight first? ब्रह्मा ने पहल की. Brahma started it. यज्ञ के आदि में भी ये पहल हुई थी. It is in the beginning of the yagya that there was this start. बच्चों के मोह में आकर के माँ और बाप के बीच में झगड़ा हुआ था. Because of being attached to the children, there was a fight between the mother and the father. वो झगड़ा आगे चल करके और क्लियर होना है. That fight has to become clearer later on. कोई ऐसे आसुरी बच्चे थे जिन्होंने माँ बाप के बीच में फ्रिक्शन डलाने का काम किया. There were such demonic children who did the work of creating a friction between the mother and the father. और जो आदि में हुआ सो अंत में भी प्रत्यक्ष होगा. And whatever happened in the beginning will be revealed in the end as well. आदि में तो सिर्फ विनाश वाला प्रज्वलित हुई थी. In the beginning, the flame of destruction was just ignited. और अब उसकी संपूर्ण आहुति होनी है. And now, the final offering has to be put into it. ये विनाश ज्वाला कोई साधारण ज्वाला नहीं है. This flame of destruction is no ordinary flame. विनाश ज्वाला रुद्र ज्ञान यज्ञ कुंड से उठी और सारे विश्व को चपेट में ले बैठी. The flame of destruction appeared from the sacrificial fire of the knowledge of Rudra, and it took the entire world in its clutches. Rudra, meaning a name of Shankar. ये कोई छोटा मोटा युद्ध नहीं है. This is not a minor war. सारी दुनिया इसमें स्वाहा होनी. The whole world has to be sacrificed in it. तो ड्रामे में जो कुछ हुआ विघ्न पड़े वो फिर भी पड़ेंगे. So, whatever happened in the drama, the obstacles that were created will be created again. आदि में भी विघ्न पड़े और अब अंत में भी फिर विघ्न पड़ेंगे. There were obstacles in the beginning, and now in the end too, obstacles will be created again. जीवन में क्या क्या होता है ये याद तो रहता है ना? Whatever happens in our life, we do remember it, don't we? तो हमारा भी ये ब्राह्मण जीवन है. So ours is the Brahmin life. कोई कोई आत्मा ब्राह्मण जीवन में भी दो दो तीन तीन जन्म लेती. Some souls have two or three births even in the Brahmin life. लेकिन हुआ तो ब्राह्मण जीवन ना? But it is still the Brahmin life, isn't it? तो आगे पीछे की ब्राह्मण जीवन की बातें याद भी रहेंगी ना? So the souls will remember the past and present incidents of the Brahmin life, won't they? इनको तो सब याद है. These ones remember everything. बतलाते भी हैं कि गांवड़े का छोरा था. He also says, I was a village boy. और बैकुंठ का मालिक बना. And then I became the master of paradise. कौन? Who? किनको याद है? Who remembers it? हैं? इनको तो याद है. These ones, that is इनको, do remember it. इनको माने किनको? These ones means who? ब्रह्मा को सिर्फ. Just Brahma. फिर तो इसको कहते. Then he would have said this one, that is इसको. इसको न कह के इनको कहा. Instead of saying this one, he said these ones. इनको माना. These ones mean what? बहुवचन में. It is plural. यानी कोई दो आत्माएं हैं कम से कम जो beggar to prince बनती है. That means there are at least two souls who become prince from being a beggar. आगे भी बनी थी. They became that before. और अब भी बनी है. And they have to become that now as well. तो इनको तो सब याद है. बतलाते हैं गांवड़े का छोरा था और बैकुंठ का मालिक बना. So these ones do remember everything. He says, I was a village boy and became the master of heaven. छोरा कहाँ का था? He was a boy from which place? छोरा गंगा किनारे वाला. The boy from the banks of the river Ganga. Meaning, छोरा गंगा किनारे वाला. गीत भी बनाए दिए. दे हैव ऑल्सो मेड सॉन्ग्स. लेकिन वो गीत बनाने वाले तो इनका अर्थ जानते ही नहीं. बट द वंस हु मेड दैट सॉन्ग डोंट नो इट्स मीनिंग एट ऑल. बैकुंठ में गांवड़ा कैसे होगा? हाउ कैन देयर बी अ विलेज इन हेवन? ये तुम अभी जानते हो. इस समय तुम्हारे लिए भी ये पुरानी दुनिया गांवड़ा है. नाउ यू नो दैट दिस ओल्ड वर्ल्ड इज अ विलेज फॉर यू टू. कहाँ बैकुंठ कहाँ ये नरक? There is a world of difference between paradise and this hell. मनुष्य तो बड़े बड़े महल बिल्डिंग आदि देख करके समझते हैं यही स्वर्ग है. Human beings
see big palaces, buildings, etc. and think, this itself is heaven. कौन से मनुष्य समझते हैं? Which human beings think this? बाहर की दुनिया के सिर्फ मनुष्य समझते हैं ऐसा कि ब्राह्मणों की संगम युग की दुनिया में भी ऐसे मनुष्य हैं। Do only the human beings of the outside world think this, or there are such human beings in the confluence age Brahmin world too? जो बड़ी बड़ी महल माड़ियाँ अटारियाँ बनाए लेते हैं करोड़ों रुपए की और फिर समझते हैं कि हम स्वर्ग में आए बैठे बाकी सारी दुनिया नरक में। Who build big palaces, multi-storied buildings, mansions, etc. of millions of rupees and then think that they are sitting in heaven and the rest of the world is in hell? Brahma Baba ne humko swarg de diya. They think Brahma Baba has given us heaven. Baap kehte hain ye to sab mitti patthar hain. The father says all these are mud and stones. Inki koi value nahi hai. There is no value in them. Value sabse jaasti heere ki hoti hai. The most valuable is a diamond. बाप कहते हैं विचार करो सत्युग में तुम्हारे सोने के महल कैसे थे। The father says, think how your golden palaces were in the golden age. इस बात पर विचार करो। Think about it. अरे बता दिया सोने के महल थे तो इसमें विचार क्या करें? अरे if he said there were palaces of gold, what is there to think about? हैं? अरे सोने के महल थे तो सोने ही क्यों होंगे? अरे इफ देयर वर पैलेसेस ऑफ गोल्ड देन श्योरली दे मस्ट हैव बीन ऑफ गोल्ड। सोने की दीवारें होंगी सोने की ईंटें होंगी। द वॉल्स विल बी ऑफ गोल्ड एंड द ब्रिक्स विल ऑल्सो बी ऑफ गोल्ड। इसमें विचार क्या करें? वॉट इज देयर टू थिंक अबाउट इट? हाँ सोना माने सच्चाई। समवन मस्ट हैव सेड समथिंग। यस गोल्ड मीन्स ट्रूथ। ईंटें माने आत्माएं। Bricks means souls. है जो तैयार होती है ज्ञान योग की भट्टी में पकाई जाती है उन सोने की ईंटों के यानी सच्ची सच्ची आत्माओं के संगठन रूपी किले तैयार होंगे। The souls who become ready, the souls who are baked in the bhatti, that is furnace of knowledge and yoga, the fort like gathering of those gold bricks, meaning true souls will be formed. संगठन रूपी महल बनेंगे। Palaces like gatherings will be formed. हम ही बनाएंगे। We ourselves will make them. बाबा की श्रीमत पर बनाएंगे। We will make them with the help of Baba's श्रीमत। बनवाने वाला बाप बैठा हुआ है। The father who has them made is sitting here. तो विचार करो सतयुग में तुम्हारे सोने के महल कैसे थे। So think how your palaces of gold were in the golden age. ये प्रश्न क्यों किया? Why was this question asked? क्योंकि कोई कोई समझे बैठे हैं कि सतयुग में सोने के महल होंगे। It is because some think that there will be golden palaces in the golden age. वहाँ महलों की दरकार है। Is there any need for palaces there? अरे वहाँ तो प्रकृति ही सारा कार्य करती है मनुष्यों को कोई कार्य करने की दरकार होती ही नहीं। अरे their nature itself does all the work. Human beings don't have to work at all. कपड़ा भी बनाने के लिए कोई वहाँ मिले नहीं होंगी। There will be no mills to make clothes there either. प्राकृतिक सौंदर्य होगा हर तरह का। There will be natural beauty of every kind. तो वहाँ तो सब खानियाँ भरी हुई होती हैं। So all the mines are full there. ढेर का ढेर सोना होता है। There is a lot of gold there. तो बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए। So the children should be so happy. कोई समय मुरझाई सी आती है तो बाबा ने समझाया। If you ever feel down, then Baba has explained. कोई ऐसे रिकॉर्ड हैं जो तुमको फौरन खुशी मिला देंगे। That there are some records, that is songs, that will immediately bring you back to happiness. कौन से रिकॉर्ड? Which records? तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया। तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया मीनिंग हैविंग फाउंड यू वी हैव फाउंड द वर्ल्ड। इस रिकॉर्ड की गहराई को समझ लिया कि ऐसा कौन है जिसको पा करके हमने सारा जहाँ पा लिया। If you understand the depth of this record, who is the one because of whom we find the whole world? किसी माता को अगर ऐसा बच्चा मिल जाए जिस बच्चे के लिए ज्योतिषी बताए कि ये विश्व का मालिक बनने वाला तो माता को कैसी खुशी होगी? If some mother finds such a child for whom a fortune teller says that this child will become the master of the world, then how happy will that mother be? अपार खुशी होगी।
शी विल हैव बाउंडलेस जॉय। इस बच्चे को क्या पाया, जैसे सारे विश्व की बादशाही मैंने पाली। शी विल थिंक बाय फाइंडिंग दिस चाइल्ड इट इज लाइक आई हैव फाउंड द किंगशिप ऑफ द होल वर्ल्ड। तो ऐसे ऐसे रिगार्ड्स बच्चों को अपने पास रखने चाहिए जो फौरन खुशी में ला दे। सो द चिल्ड्रन शुड कीप सच रिकॉर्ड्स विद देम दैट वुड इंस्टेंटली ब्रिंग देम इनटू अ स्टेट ऑफ हैप्पीनेस। सारा ज्ञान बुद्धि में आ जाता है, समझते हो बाबा हमको विश्व का मालिक बनाते हैं। द एंटायर नॉलेज कम्स इन योर इंटेलेक्ट, यू अंडरस्टैंड बाबा मेक्स अस द मास्टर ऑफ द वर्ल्ड। वो मालिकाना कभी कोई हमसे छीन न सके। नो वन कैन एवर स्नैच दैट किंगशिप फ्रॉम अस। आधा कल्प के लिए हम सुखधाम का मालिक बनते। फॉर हाफ अ साइकिल वी बिकम द मास्टर्स ऑफ द एबोड ऑफ हैप्पीनेस। राजा का बच्चा समझता है हम इस हर्द की राजाई के मारे से। द चाइल्ड ऑफ अ किंग थिंक्स दैट ही इज द एयर ऑफ द लिमिटेड किंगशिप। तुमको कितना रस नशा रहना चाहिए। यू शुड हैव सो मच इंटॉक्सिकेशन। हम बेहद के बाप के वारे से। वी आर द एयर्स ऑफ द अनलिमिटेड फादर। बेहद की बादशाही के मालिक है। वी आर द मास्टर्स ऑफ द अनलिमिटेड किंगशिप। बाप स्वर्ग की स्थापना करते। द फादर एस्टेब्लिशेस हेवन। हम 21 जन्म के लिए वारिस बनते। वी बिकम एयर्स फॉर 21 बर्थ्स। तो कितनी खुशी होनी चाहिए। सो हाउ हैप्पी यू शुड बी। जिसका वारिस बनते हैं उनको भी जरूर याद करना है। Certainly, you should also remember the one whose heir you become. क्या? What? करोड़पति का बच्चा होगा तो उसको करोड़ ही याद आएगा या करोड़ देने वाला भी याद आएगा? If someone is the child of a millionaire, will he remember just the millions or will he also remember the one who gives him that? है? करोड़पति का बच्चा सिर्फ करोड़ के ऊपर ही नजर रखेगा या करोड़ देने वाले बाप के ऊपर भी उसकी दृष्टि जाएगी? Will the child of a millionaire have his eye only on the millions or will his vision also go on the father who gives him the millions? End of the cassette.